Recording. Yes, so as always, we will be recording this session, and students, as soon as this session is over, by tonight, you'll be getting this lecture, same lecture, ye pura ka pura upload ho jayega on our YouTube channel. So you can re-watch this session entirely on the YouTube channel. And if in case you have any doubts, you can clear those doubts with from those recorded sessions. Also, if in case you get doubt after watching the recorded sessions, you can anyways ask me in the next lecture itself. Or else, as I said, doubts should not be saved with you. Doubts aapke paise ki tarah nahi, aapko saving nahi karni hai unki. Aapko immediately mujhe pooch lena hai group pe. Okay? Ke sir, today I was going through your recordings. So I got this doubt. And aise karke aapko group pe hi pooch lena hai. Koi bina tension liye. Group pe poochna is very important. WhatsApp group pe you should ask questions so that other students can also answer you. Others can also develop with you. Okay? Theek hai, students? And also, I would like to request all of you, if possible, switch on your camera, students, so that I can watch you. I can see your expressions and I can understand whether you are understanding or not, first of all. That helps. Okay, it always helps. Chalo, let us begin. Start kare. So the chapter name, students, as you can read on your screen, chapter name is, what is the name of the chapter? Check karo. And left-hand side, screen ke left-hand side, bottom pe, if you see, I've written, this chapter is chapter number 8. This is chapter number 8 in NCERT, page number 125, page number 125. And this same chapter is chapter number 5 according to HSE index, students. According to HSE index, HSE textbook. This is for board students as well as pharmacy entrance students who have opted for MHCET. Students who have opted for MHCET, they have to refer chapter number 5. Page number 44. All right. Thankfully, we have same type of cells in both syllabus. NCERT may be eukaryotic cell bolte hum. Boards may be usko eukaryotic cell bolte. Theek hai? Toh jitne log isse tension le rahe ki baap re, dono book padni padegi kya? Tension mat lo. Theek hai? Dono mein content almost similar hai. If in case there is a specific content which varies highly, if there is high variations, if I compare both the textbook, then I'll let you know. So you don't have to worry. Okay, sir, mujhe boards ka padha rahe ho, ke NCERT ka padha rahe ho. Isko ye apne dimag se nikal ke phek do bio ke liye. Bio mein aap just enjoy karo. Enjoy the sessions. And if in case kuch point alag hai, jo NCERT walo ko nahi hai, khali boards walo ko hai, to I will specify, okay, students? I will specify that this point is only for board students. This point is only for NCERT students. All right? Yes, so girls ने कैमरा तो ऑन कर दिया है, बहुत सारी girls ने कैमरा ऑन कर दिया है, boys अभी भी अपने चेहरे छुपा रहे हैं, ये तो उल्टा होना चाहिए था, यहाँ तो उल्टा हो रहा है. Girls had to actually switch off their camera. Girls generally शर्माते हैं, but यहाँ पे boys बेचारे शर्मा रहे हैं. ये देखो, I can see more girls have switched on the cameras. And boys are still hiding with this switch off camera wala option. Okay, let us start, students. So it is cell unit of life. And as we all of us know, that cell is the basic structural and functional unit of human body. By the way, Adrita has already sent me a video on types of alkyl groups, chemistry students, which we are going to upload very soon. Should happen by today evening itself. So we'll be getting the link for that video also, which Adrita has already recorded. I'm sure all of you will enjoy that video. She has explained very nicely how to identify different types of alkyl groups. Chemistry ki baatein main kar raha hu, thoda sa advertisement kar raha hu Adrita ka. She has recorded very nicely. Okay, chalo, let us begin, students. So cell unit of life, how many types of cells do I know? There are different terms which comes to my mind. Hai na? Eukaryotic cell. प्रोकैरियोटिक सेल. सर मैंने यूकैरियोटिक सेल भी पढ़ा है स्कूल में. सर मैंने प्रोकैरियोटिक सेल भी पढ़ा है. फिर कोई बोलेगा सर आई रिमेम्बर आई हैव लर्नड अबाउट प्लांट सेल आल्सो. सर आई रिमेम्बर आई हैव लर्नड अबाउट एनिमल सेल आल्सो. हाउ डू यू सेग्रीगेट दीज सेल्स. हाउ डू यू अरेंज दीज सेल्स. व्हाट आर प्रेजेंट इन दीज सेल्स. हाउ मेनी सेल कंपोनेंट्स आर प्रेजेंट इन दीज सेल्स. व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ दीज सेल कंपोनेंट्स. इनके फंक्शंस क्या है सर, सब कुछ बता दो मुझे. So everything we are going to learn in this chapter. Okay, students, I'll start with the cell and the basic information which we have about the cell.
on your screen you can see different organizational level which is present in human body. Correct students, initially we will keep human body as our reference point, hai na? Aur jinhone ye sare notes bana rakhe hain, you don't have to write anything, just keep on hearing aur mujhe sunte raho, mujhe answers dete raho, audio on kar kar ke chillate raho answers, theek hai? Okay, let us start. So the basic structural and functional unit of human body is cell. Basic structural cell. And functional unit of human body is very good. Cell. Shabash. Cell is the basic unit of human body, students. Or I should say, cell is the basic unit of living organisms. Cell is the basic unit of living organisms. Both structural as well as functional. Structural as well as functional. Am I understood, students? Am I understood? Yes, give me a thumbs up. Yes, sir. Very good. Shabash. Okay. So, cell is the structural as well as functional unit of human body. Why structural? Because cell se hi bade bade structures banenge. On your screen, you can see. This is cell, students, over here. It is getting highlighted. Hai na? Now, similar cells will come together to form dash. Similar tissue. Cells will come together to form dash. Tissue. Very good, tissue. Very good, Ashwini. Shabash, Ashwini. Well done. Next, ye dekho students. Now, different tissues will come together to form organs. Organs, very good. Well done, Astha. Very well done, Astha. सबसे पहले आस्था की आवाज मुझे सुनाई दी इसमें. Tissues, different cells come together to form tissues and different. Sorry. Similar cells come together to form tissues and different tissues will come together to form an organ. Let us come to an organ. On your camera. You can see a beautiful eye, है ना? दिख रहा है यहाँ पे students? Eye highlight हो रहा है ना organ में, देखो. No sir. नहीं, no, eye नहीं. क्या है फिर वो? कौन सा organ है? Stomach. Stomach. Very good Vivek, शाबाश. Stomach, it is stomach students, है ना? So stomach is the organ which I can see on the screen. There is no liver over here. There is no eye over here. There is no kidney over here. There is no brain over here. Even these are organs. But we are considering just this organ right now in order to study the... Yes, Kuljeet. Anything you want to add? Your audio is on. Okay. Okay. So, different organs will come to the form of system, students. If I have to speak about this system, which is there on your screen, it is digestive system. Very good, Pooja. I can see digestive system on the screen, students. Digestive system ka role kya hai? If in case Manasvi ko aaj, Manasvi ki mummy ne idhar mast aloo paratha bana ke diya, to Manasvi aloo paratha kaise khayegi? With the help of digestive system, she will digest the aloo paratha and wo tikhi chutney bhi aur saath mein dahi bhi kha legi. Digestive system will help her to digest. Help her to digest, break down these food materials. Because why, students, do I need digestive system? Why do I need digestive system? Because Jyotika ke jo body cells hai na, wo kya bolte hai pata hai? Unke Jyotika ke body cells ko nahi pata aloo paratha kya hai. Jyotika ke body cells ko khali kya pata hai, pata hai? It knows only carbohydrate. It knows only proteins. It knows only lipids. और कुछ नहीं जानता, वो नहीं जानता आलू पराठा क्या होता है. सो देयरफॉर ज्योतिका के सेल ने क्या बोला, उसने बोला डाइजेस्टिव सिस्टम को, प्लीज ये आलू पराठा को ब्रेक कर दे एंड प्लीज गिव मी सिंपल केमिकल कंपाउंड्स. जस्ट गिव मी सिंपल केमिकल कंपाउंड्स. मुझे आलू पराठा से कार्बोहाइड्रेट निकाल के दे दे. मुझे आलू पराठा से अगर प्रोटीन होगा तो वो निकाल के दे देना, अमीनो एसिड्स होगा तो निकाल के दे देना, सिंपल चीजें निकाल के प्लीज दे देना. ओके, सो फॉर दैट, फॉर डाइजेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल्स, ऑफ लार्ज फूड मटेरियल्स का डाइजेशन करना, तोड़ देना उनको, ये किसका काम है? डाइजेस्टिव सिस्टम का काम है. दैट इज द रोल ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम. एंड इफ आई हैव मेनी सच सिस्टम्स वर्किंग इनसाइड मी स्टूडेंट्स, आपके अंदर, प्रिया के अंदर, सृष्टि के अंदर, दृष्टि के अंदर, बुशरा खान के अंदर, साक्षी के अंदर, सबके पास बहुत सारे सिस्टम्स हैं. एंड थैंक्स टू दीज सिस्टम्स दैट वी आर वर्किंग प्रॉपरली. इमेजिन करो इफ माय नर्वस सिस्टम वाज नॉट वर्किंग प्रॉपरली, तो मैं आपसे क्या बातें करते रहता इस वक्त, क्या बातें करता, मुझे नहीं समझ में आता क्या बातें करता.
है ना. इफ इन केस स्टूडेंट्स आपके सेंसरी में जो सेंसरी ऑर्गेन्स हैं दैट इज आईज, अगर आपका आईज ठीक से काम नहीं करता होता तो आप कैसे मुझे सुन पाते, कैसे मुझे देख पाते, कैसे स्क्रीन पे देख पाते एंड कैसे आप बातें समझ पाते, है ना. बिकॉज दीज आर ऑल इंटीग्रेटेड सिस्टम्स, सो देयरफॉर ऑर्गेन सिस्टम्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ये देखो different organ systems will come together to form an organism. So this is the basic students. ये basic biology है. ये पूरे screen पे इस chapter में what are we going to study in this chapter students? We are going to study just this simple cell. ये देखो. In the entire lecture, in the entire chapter I should say, this is the part that you are going to study. This is the part that you are going to study students. Okay? ये देखो. ये जो highlight हो रहा है ना, ये जो हाईलाइट हो रहा है, दिस इज द पार्ट जिसके ऊपर ये पूरा चैप्टर है. एंटायर चैप्टर विल बी बेस्ड ऑन दिस सिंगल सेल. सो लेट अस एंटर दिस सेल. ओके, लेट अस एंटर दिस सेल. सो अ सेल इज कॉल्ड स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. स्ट्रक्चरल, पूरा बॉडी स्ट्रक्चर सेल से ही बना है, देयरफॉर स्ट्रक्चरल यूनिट ऑफ लाइफ. Is that understood, students? Is that understood? Raise your hand. Is that understood? Entire body is formed up of cells. Therefore, it is structural unit of life. Can I say that? Yes, Zoha, Vari Solanki, Priyanka Sankhe, Akshay, Ashwini, Archita, Jia Simone, yes, Priscilla, Janvi. Batao mujhe, Janvi, are you getting this? Yes, sir. Janvi not here. Yes, very good. Okay. Shabash. Shabashwari, very good, very good, very good students. बोलते रहना आपको, मुझे ऑडियो पे बोलते रहो, ठीक है, ताकि मुझे समझ में आता रहे कि आपको समझ में आ रहा है. Okay, functional. Why do I say functional? Because my body functions at the basic level. Cell जब function करेगा, only then tissues will function. If tissues are functioning, only then I can expect organs to function. If organs are functioning properly, only then I can expect organ system to function. If organ system is functioning properly, only then I can expect entire body is functioning properly. समझा? कभी ऐसा हुआ है कि कभी अद्रिता को पूछा, उसकी मम्मी ने, अद्रिता नर्वस सिस्टम काम कर रहा है? अद्रिता ने बोला, नहीं आज नहीं, आज संडे है ना, आज नहीं काम करे. ऐसा कभी हुआ नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता. बिकॉज एवरी डे, एवरी टाइम, इन एवरी मोमेंट ऑफ योर लाइफ, all your systems are working. Yes, they may temporarily go in the inactive state, like for example when you are not eating anything, to digestive system shanti se baitha hai, but maybe at the depth level or deep mein agar apan jaye to abhi bhi degradation kuch na kuch aapke stomach mein chalu hoga. Right now you are at very small level, that is 12+2. Jab aap graduation mein jaoge students, to aapko ye bhi bataya jayega ki for at least 2 to 3 hours inside your stomach churning goes on. सोचो, तो अगर सपोज प्रिया ने शाम को 4 बजे पानीपुरी खाया, पानीपुरी के बाद प्रिया ने क्या बोला पता है, मुझे आज ग्रिल सैंडविच खाना है. और सैंडविच वाले ऐसा बहुत सारा ऊपर ना ऐसे चीज ग्रिल कर दे, बहुत सारा ग्रिल कर देना प्लीज. तो उसने बहुत सारा ऐसे चीज डाल दिया सैंडविच के ऊपर, एंड प्रिया ने जब खाया ना ये सैंडविच स्टूडेंट्स चीज वाला, 4 बजे खाया, 4 बजे शाम को. And I can expect till 6:30 p.m. till 7 p.m. also, digestion of this cheese is still going on in her stomach. जब 7 बजे वो, अगर मैं imagine करूँ ना, प्रिया 7 बजे क्या कर रही है, प्रिया 7 बजे आराम से movie देख रही है घर में बैठ के. So still उसके stomach के अंदर तो digestion चालू ही है उसी cheese का which she had eaten at 4 p.m. Can you imagine? हमको क्या लगता है, हमको लगता है जो अपन ने 4 बजे खाया वो तो ऑलरेडी डाइजेस्ट भी हो गया होगा, अब्सॉर्ब भी हो गया होगा, इट मस्ट हैव बीन ऑलरेडी ट्रांसपोर्टेड टू एवरी सेल ऑफ माय बॉडी, बट दैट इज नॉट द केस. एवरीथिंग टेक्स टाइम, अंडरस्टूड, बट यू विल स्टडी दिस इन योर ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स. ये जो टाइमिंग वाला है ना, टाइमिंग वाला पैटर्न, ये आपको अभी टाइम है पढ़ने के लिए, अभी आपको उसकी चिंता नहीं करनी, बट ये जरूर याद रखना, ठीक है. सो चीजों को टाइम लगता है खाने में, और बोलते ना पच गया, डाइजेस्ट हो गया, डाइजेस्ट होने में टाइम लगता है. ओके, नेक्स्ट contributions. सो स्टूडेंट्स, जब सेल थियरी हमने पढ़ना शुरू किया, अभी तो मुझे दीक्षा शाह को भी पता है, माही को भी अभी पता है कि what is cell. They can answer me very nicely. Shrushti can answer me very nicely. Drasika can answer me very nicely. What is cell? Drasika बहुत अच्छे से explain कर देगी. But initially, story क्या है, cell का history क्या है? There were many scientists जिन्होंने contribution दिया अपना, है ना? Right है? Yes. Let us go ahead with
Rebecca first. Rebecca, tell me about the contributions. You can see on your screen now, students. कौन से साइंटिस्ट ने क्या हमको लाके दिया? Which information, which scientist gave us regarding cell? Yes, Rebecca, start. Sir Anton van Leeuwenhoek, he first saw and described a live cell. Then was Robert Brown, who discovered the nucleus. Then Matthias Cladden, who saw that plant cells form tissues. And Theodor Schwann, who studied animal cells, and he identified a layer which was later known as plasma membrane. Plasma membrane, shabash. So these are some of the contributions which we have had over the years, students. And thanks to contribution. Sorry, Ramis. Sir, एक contribution नहीं है. Robert Virchow. हाँ, उस पे आ रहे. We are coming to that. Okay, so as I was saying, these are few contributions which we have had over the years. Ye sare scientists, thanks to them. Okay, as a teacher, even the researchers, they are so grateful to these scientists. But as a student, हमको क्या लगता है पता? हमको लगता है ऐसी कैसे पागल लोग हैं, इनकी वजह से मुझे ये चैप्टर पढ़ना पड़ रहा है आज. वरना ये चैप्टर नहीं होता, पता है क्या? एनसीईआरटी के इंडेक्स में 22 चैप्टर्स नहीं होते, 21 ही होते शायद. But because of these people, जिनको लॉकडाउन भी नहीं था, जिनको कुछ भी नहीं था, इन्होंने ये पढ़ाई कर रखी है और हमको ये पढ़ना पड़ रहा है ना. वरना आज लॉकडाउन में आप आराम से एंजॉय करके कुछ काम करते रहते आज. ओके, लेट्स गो टू द नेक्स्ट कंट्रीब्यूशन व्हिच रमीज वाज स्पीकिंग अबाउट. सो रमीज वाज स्पीकिंग अबाउट सेल थ्योरी. स्टूडेंट्स, एज एंड व्हेन वी हैड इन्फॉर्मेशन अबाउट सेल, कि सेल क्या होता है, हाउ इट लुक्स लाइक, वेदर इट फॉर्म्स टिश्यूज, वेदर इट फॉर्म्स ऑर्गन्स, वेदर इट फॉर्म्स ऑर्गन सिस्टम्स, all these explanations had a common base, had a common understanding. What was that understanding? Those understandings were labeled as cell theory. ठीक है, तीन साइंटिस्ट लोग आ गए और तीनों ने मिलकर सेल थियरी बनाया कि चलो अब सेल थियरी बना देते हैं. सेल थियरी विल हेल्प अस टू आइडेंटिफाई ऑल द प्रॉपर्टीज ऑफ अ सेल. ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? आस्था, आर यू गेटिंग इट? आस्था? Yes, sir. Okay, very good, very good. What about others? Muskan? Yes, sir. Okay, good. Vishakha? Yes, sir. Okay. Kanak, what about you? Kanak? Hello, Kanak, can you hear me? Yes, I can hear you. Okay, very good. Are you understanding everything up till now? Yes. Shabash Kanak, very good. What about others? It is very important to identify the newcomers, and it is very important to let them know, let them understand the magic of this chapter, real fun of this chapter, cell unit of life. Okay, chalo. Cell theory. What was cell theory now, students? So cell theory, kaun sa teen scientist ne banaya? Check karo screen pe aapke. Sladen, Schwann, and who else? Virchow, about whom Ramiz was speaking. So all these three scientists, they came together and they formulated, they made this cell theory. उन्होंने बना दिया. What is cell theory? Okay, what is cell theory? Jenny ने पूछा, sir, what is cell theory? क्या बोला cell theory में? What all information do we have in cell theory? Let us see the information, students. So these are the informations which were given by these three scientists about a cell. What they said? They said all living things are made up of cells. Very clear. हमने तो already बोल दिया. Cell is the structural and functional unit of living organisms. है ना? So cell is all. Every living organism is made up of cell. That is for sure. Very good. First point is clear. Second point. Cells are the basic unit of structure and function. Already explained. Second point भी हमको समझ में आ गया है ना. सारे understanding है, proper orderly manner में इन्होंने frame कर दिया. Third line, all cells are produced from the existing cells. So new cells are produced from the existing cells. Okay students, therefore at times if you get injured, students, कभी आपको injury हुआ है? ऐसे गलती से आपने ऐसे blade लेकर अपना ऐसे हाथ काट दिया? ऐसे नहीं काटा. नहीं काटा. ओके,
ऐसे बहुत बार अपन ऐसे ट्राई मारते ना कि आज मैं टुडे आई एम गोइंग टू कट दिस फिंगर, लेट मी सी कि इसके अंदर से क्या निकलता है, वाटर, मिल्क, देन ब्लड, व्हाट एल्स, और क्या क्या, कोल्ड ड्रिंक अगर मैंने कल रात को पिया तो कोल्ड ड्रिंक निकलता है, क्या निकलता है चेक करते हैं. सो स्टूडेंट्स, व्हेनेवर देयर इज एन इंजरी, व्हेनेवर देयर इज एन इंजरी टू यू, योर ओन सेल्स विल हेल्प यू टू हील दैट इंजरी. है ना, कभी ऐसा हुआ है क्या कि जैसे इंजरी हो गया तो उस जगह लाइफ टाइम तक उस जगह ओपन स्पेस हो जाएगा या एक कैविटी बन जाएगी? नहीं, सेल्स विल हेल्प यू टू हील योरसेल्फ. या ऐसे कभी हुआ है क्या कि यू हैव गॉन टू मेडिकल स्टोर कि अरे मुझे थोड़ा 15-20 सेल दे दो ना प्लीज, मुझे इंजरी हो गया है, यहाँ पे लग गया है, तो सेल आप मुझे दे दो, मैं यहाँ पे छिटका दूंगा सेल. ऐसा हुआ है कभी? नहीं. व्हाई? बिकॉज सेल्स गिव राइज टू अनदर सेल. A cell give rise to another cell, and that is, if I may ask students, that is by which process? Can anybody define me? Cell giving rise to another cell. Cell division. By cell division. Shabash, well done, Kanak. Well done, Kanak. By cell division, and it has a name. Name starts with M. M cells. Name starts with M. That cell division. Mitosis. Mitosis is right answer. Mitosis. Well done, well done, well done, Rebecca, Jyotika, Sakshi. I heard these three voices first. Okay, well done. So mitosis is the term which I should use, students, if I have to speak about cell division. Mitosis is as good as Xerox copy. Mitosis is as good as creating a Xerox copy. Okay, I'll come to cell division chapter. वहाँ पे हम इसको और डिटेल में देखेंगे. If in case suppose you don't understand mitosis, if in case you have no idea about mitosis, if you are confused between mitosis and meiosis, so what to do, sir? अब तो मैं गई. मुझे तो आता ही नहीं mitosis. टीचर ने पढ़ाया था, but मुझे नहीं याद है. अगर ऐसा है, you don't have to worry, because we are going to study that. We're going to study both the divisions, in fact, mitosis as well as meiosis. Mitosis, meiosis, दोनों आपको डिटेल में समझाऊंगा एंड उसको एंजॉय करेंगे. बहुत सारे MCQs करेंगे उसके ऊपर, बहुत सारे MCQs. But in the other chapter, cell division, next chapter, students. Okay. Right now, I wanted to hear this word actually, mitosis. I just wanted to check how many of you know that word, mitosis. Therefore, I asked you this question. So this is cell theory, students. Are we done with cell theory? Are we done with cell theory? So अब तक हमने क्या पढ़ा? Cell is the dash and dash unit of living organism. Cell is structural and functional. And functional. Very good. Structural and functional unit of human body. These are the contribution. These are the factual things, students. Okay, I'll go ahead. Now on your screen, you can see prokaryotic cell as well as eukaryotic cell. Prokaryotic cell as well as eukaryotic cell. Okay. I'm not going to go into the details of these cells as of now, but this is just to differentiate the two cells. Now, what is prokaryotic cell? What is eukaryotic cell? So this is very, very easy to identify. I'm sure you must have learned this 100 times in your grade 10 also, grade class, grade 9 also. Kya padha humne iske bare mein? Carry on. Thoda sa scientifically ab padhenge, students. Let us understand this more scientifically. Okay, more scientifically. So what do I understand by the term carrion? Carrion. This term indicates. Nucleus. Very good, Rebecca. Nucleus. Well done, Palak. Very good. Nucleus. Carrion indicates nucleus. Okay, students, for all of them who don't know, you must write this immediately on the first page of your notebook. If you have no idea about this, write this immediately on the first page of your book. Theek hai? Biology mein generally main students ko kya bolta hu pata hai, instead of writing your name on the first page, aapka name likhne se better hai aap biological names likho wahan pe, terms likho jinko aap samajh pao. और आपको लग रहा है कि मुझे कैरियन का मतलब नहीं आता, यू शुड राइट दिस ऑन द फर्स्ट पेज, सो दैट जब भी आप बुक खोलो, पहला पेज पहले आप वहां पे रुको, कि अरे वाह, ये क्या लिखा है मैंने, मस्त मस्त वर्ड, कैरियन, ओके, इट मींस न्यूक्लियस. वेरी गुड, वेरी गुड. सी, आई नो साइंटिफिक टर्म्स, है ना, यू शुड बी प्राउड ऑफ योरसेल्फ. ओके, नाउ लेट अस गो टू द एक्चुअल टर्म्स. व्हाट इज द एक्चुअल टर्म ओवर हियर व्हिच यू हैव टू डील विद? यू हैव टू डील विद यू कैरियोटिक सेल एंड prokaryotic cell. Eukaryotic cell,
prokaryotic cell. So what do I understand by eukaryotic cell? And pro. Pro means primitive, purane wale. Okay. Eukaryon means what? These cells have proper nucleus. Karyon, nucleus. So students, ye dekho, check karo, everyone check over here on the screen. Please see on the screen, students, right hand side, I'm drawing a cell. This is one cell which I have with me. And this cell, students, this cell has a proper nucleus inside it. It has a proper nucleus inside it. Inside the nucleus, it has chromosomes. Check karo, students. Inside the nucleus, it has chromosomes which are arranged like this. Okay, इनको ऐसे हमने अरेंज कर दिया, ये चेक करो, ऐसे हमने अरेंज कर दिया randomly inside the nucleus. And then I have another cell over here, students. I have another cell over here. This is another cell over here. In this cell, I do not have a defined nucleus. I do not have a defined nucleus. मेरे पास एक proper nucleus नहीं है इस cell में. And I can see my genetic material randomly placed in this cytoplasm. ऐसे बिखरा हुआ पड़ा है. कोई nucleus दिख रहा है क्या मुझे? नहीं दिख रहा है. Okay. So, can I say, students, can I say, this is my eukaryotic cell? No, sir. No. प्रोकैरियोटिक है, तो शायद ये वाला यूकैरियोटिक है, ऊपर वाला. यस सर. यस सर. वो सिंपल है, अगर ट्रू नहीं है तो फॉल्स है, सीधी सी बात है ना, ट्रू नहीं है तो फॉल्स है. ओके, सो द अबव वन इज यूकैरियोटिक, स्टूडेंट्स. व्हाई दिस वन इज यूकैरियोटिक? बिकॉज आई कैन सी अ डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. Defined nucleus. I can see a defined nucleus over here. देखो, check करो, है ना, समझा students? अगर ऐसा defined proper nuclear membrane दिख रहा है, तो हम उस cell को बोलते हैं eukaryotic cell. If I cannot see a proper nuclear membrane in a cell, I'm sure this is old primitive type of cell, and such a cell is known as prokaryotic cell. So ये term मैं हटा के I'll write prokaryotic cell. Is this understood, students? Please tell me. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. Yes, sir. I can see many cameras have gone off. Priya, Bushra Khan, Adrita, Rebecca, Manasvi, Astha, they are still there with their camera on. Baki logon ne camera off kiya hai. Dekho, camera off karne ke do reasons hote hain, students. Okay, reason number one. रीजन नंबर वन इज, आपको कोई सोते हुए देखे या आपको पसंद नहीं, दैट इज रीजन नंबर वन. सो आई एम श्योर आपको अच्छे से नींद आ रही है. अगर अच्छे से नींद आ रही है तो डू लेट मी नो सो दैट आई कैन बी प्राउड ऑफ माई सेल्फ. इफ आई एम मेकिंग यू स्लीप, दैट इज अनदर लेवल टैलेंट ऑल टूगेदर. सो यू शुड लेट मी नो. एंड इफ इन केस यू आर नॉट स्लीपिंग, then you should prove it to me. So for that, you will have to switch on your camera. Okay, do let me see your beautiful faces and do let me see your expressions also, so that I'll make out ki yes, samajh mein aa gaya hai Palab ko, yes, Manav ko bhi samajh mein aa gaya, yes, Trishti ko bhi samajh mein aa gaya. If in case nahi samajh mein aa gaya, to I'll understand by your blank faces, full of question marks, कि हाँ इसको बहुत अच्छे से कंफ्यूज हो चुकी है, सो मुझे वापस इसको पढ़ाना पड़ जाएगा. ओके, चलो आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स. शुड वी मूव अहेड स्टूडेंट्स. चलो आगे चलते हैं. ओके, इस पे मैं लेटर ऑन आता हूँ. आई कम टू दिस लेटर ऑन. आई गो डायरेक्टली इनटू द सेल ऑर्गेनल्स. ओके, सेल ऑर्गेनल्स पे जाता हूँ मैं. एंड इस पार्ट पे भी जाने से पहले आई कम टू द वाइट स्क्रीन नाउ. ओके स्टूडेंट्स, आई कम टू द वाइट स्क्रीन. एंड ऑन द वाइट स्क्रीन फर्स्ट वी विल गो एंड अंडरस्टैंड द बेसिक फंक्शंस ऑफ डिफरेंट सेल कंपोनेंट्स व्हिच आर प्रेजेंट इन द यूकैरियोटिक सेल. ओके स्टूडेंट्स, वी विल गो एंड आइडेंटिफाई डिफरेंट सेल कंपोनेंट्स व्हिच आर प्रेजेंट इन अ यूकैरियोटिक सेल. आई एम गोइंग टू हैंडल यूकैरियोटिक सेल फर्स्ट. ओके, प्रोकैरियोटिक अपन बाद में पढ़ेंगे. Okay, so eukaryotic cell, what all things I can see, students?
what all things I can see? I can see outermost layer, and this is specifically present in plant cell, students. This layer is specifically present in the plant cell. Very good, Jyotika. Very good. This is cell wall, students. Outermost layer, especially present in plant cell, not present in animal cell. It is known as cell wall. It is known as cell wall. And cell wall kisse bana hua hai? Which is the chemical component? What is cellulose, hemicellulose. Tabash. Cellulose, hemicellulose, pectin. अभी हम फिलहाल यही तीन नाम लेंगे. Okay, so chemically, cellulose is made up. Cell wall is made up of, students. Chemically, cell wall is made up of cellulose, hemicellulose. And pectin. ठीक है, अभी के लिए इतना मैं टर्म्स दे दूंगा. Cellulose, hemicellulose, pectin. Okay, cellulose, hemicellulose, pectin. Keep on taking screenshots if you want. Keep on taking screenshots, students. If you can keep on taking screenshots, stop writing. अभी लिखना नहीं है. अभी आप भी लिख रहे हो, मैं भी लिख रहा हूँ, फिर तो अपन लिखते लिखते मजा कर लेंगे. लिखना नहीं अपने को. ठीक है, आपको ओरली मेरे साथ बोलते रहना. Keep on speaking out the terms. So that you get to understand the enjoyment which you get after pronouncing cellulose. See if you can pronounce cellulose properly. Cellulose, hemicellulose, pectin. है ना, देखो बोलने आ रहा है आपको. Cellulose. ऐसे तो नहीं बोल रहे हो, properly बोल रहे हो क्या? Cellulose, hemicellulose. ऐसे बोल रहे हो कि नहीं? ठीक से बोल रहे हो. Hemicellulose. Cellulose, pectin. Function pe aata hun, students. What is the function of the wall which is present around you? Aapke upar jo roof hai aapke ghar ka, jo walls hai aapke ghar ke, what are the functions of these walls? Tell me, students. Jab bhi barish aati hai bahar, to aap bhi bheeg jate ho, andar baithe ho, phir bhi apan bheeg jate hai. Are wah, barish aa gayi, wah, kitni mast barish hai. Yes, very good. So first function is to protect. First function is to protect. Safe. Well done, Diksha Shah. I've got her message in the chat box also. First function is to protect, students. Okay. Second function, your wall will allow you to go out of house. Kabhi kabhi aapko khelne ka man kar raha hai. Chalo mujhe aaj garden jana hai. Chal mujhe aaj class jaake aana hai. Chal mujhe aaj apne books lekar aane hai. Ye books wali baatein kaun karta hai? Yaar, books lene kaun jata hai? चल मुझे आज मूवी देखने जाना है ना, चल मुझे आज घूमने जाना है. सो ये जब आपने डिसाइड किया, योर वॉल थ्रू द डोर विल अलाउ यू टू गो आउट. ठीक है, जा जा जा. और जब वापस आप घर पे आओगे तो इट विल अलाउ यू टू कम इनसाइड. सो अब्सॉर्प्शन एंड सिक्रीशन. Protection, absorption, secretion. Protection, absorption, secretion. These are the three functions which I can associate with cell wall. Is this understood, students? Is this understood? These are the three functions we can associate with the cell wall. These are the three functions we can associate with the cell wall. Basic three functions. I'm not going into details right now. These are the basic three functions. I'll start again, okay? Cell. Types of cell. Eukaryotic cells, prokaryotic cells. Prokaryotic cells have proper nucleus. Eukaryotic cells do not have proper nuclear membrane. Is that correct? False. आपके समझ में आया? False. Okay. False. Mistake हो गया. Mistake क्या हुआ कनक? You will tell me. कनक tell me क्या mistake किया मैंने? कनक. Sir. आपने बोला कि यूकैरियोटिक के पास प्रॉपर न्यूक्लियस नहीं है और प्रोकैरियोटिक के पास प्रॉपर न्यूक्लियस है, बट इट्स द ऑपोजिट. एवरी टाइम मैं भूल जाता हूँ, हर बार मैं मिस्टेक कर देता हूँ. आप लोग लेकिन मिस्टेक मत करना, है ना? आप लोग क्या बोलोगे?
Eukaryotic has a defined nuclear membrane. Later on, we will study about nucleoplasm also, nuclear pore complex also, outer membrane, inner membrane, perinuclear space. सब पढ़ाई करेंगे आगे चलके. अभी के लिए खाली ये बोलेंगे, यूकैरियोटिक सेल हैज अ प्रॉपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, प्रोकैरियोटिक सेल डजंट हैव अ प्रॉपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, एंड दैट इज व्हाई मानसवी, दैट इज व्हाई मानसवी. कैसे दिखता है मुझे जेनेटिक मटेरियल प्रोकैरियोटिक सेल में? इज इट कन्फाइंड इन अ न्यूक्लियस इन अ प्रॉपर स्पेस मानसवी, और इज इट लाइंग स्प्रेड स्कैटर्ड इन द साइटोप्लाज्म? Yes, Manasvi, I can't hear you. No, I can't hear you. You're on mute. Definitely some issue with your headphone. Okay, Muskan, you tell me. Muskan, aap batao. Prokaryotic cell mein genetic material kaisa dikhega? Scattered in the cytoplasm ya nucleus ke andar chupchap baitha rahega? Prokaryotic cell. So scattered. Very good. It would be scattered in the cytoplasm. It will not be confined in the nucleus. Nucleus ke andar nahi rahega. It will be scattered in the cytoplasm. All right. Next, the outermost layer in a eukaryotic cell can be, especially plant cells. Outermost layer. Cell wall. Very good. Cell wall is formed up of. Cellulose, hemicellulose, and pectin. Very good. Next, the next layer, which is inside the cell wall, plasma membrane. Very good, Palak. Plasma membrane. Shabash. Well done. Plasma membrane. I'll draw plasma membrane in a particular pattern, students, so that we understand about plasma membrane very nicely, right? है ना, अभी समझ लेते हैं बहुत अच्छे से उसको. करेक्ट है, चलो बना दे उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन को. ये देखो ऐसा प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक बना लेते हैं. जस्ट अ सेकंड स्टूडेंट्स, एक सेकंड स्टूडेंट्स, गिव मी अ मिनट. Yes. Now, students, plasma membrane exactly कैसे दिखता है? Plasma membrane दिखता कैसे है? So I'll take you to the presentation also, but before that I'll try to explain you the basics of plasma membrane. It looks something like this, students. ये check करो please. So this is plasma membrane. Internally कैसे दिखेगा वो भी मैं आपको अभी समझा दूंगा. Okay, students. Internally कैसे दिखता है ये check करो. Yes, Pooja. Correct. Formed up of phospholipids. कैसा है phospholipids? Check करते हैं students. Okay. So I have a head over here. And क्या होगा इसके पास students? Non-polarity. Very good. This is known as polar head. ठीक है. This is known as polar head, students. This is polar head. Okay, then I have a non-polar tail. ठीक है, red color से बना दूँ non-polar tail. Red color से non-polar tail. ऐसे कुछ students, ये रुको रुक जाओ, और बड़ा सा बनाता हूँ यहाँ पे. Okay, polar head and non-polar tail. Then again. आप जादू करो जब तक आप अपने जादू. हाँ, अब आवाज क्लियर हो गई. जिया हैड हर ऑडियो ऑन. ओके, नाउ वी आर फाइन विद दिस. नाउ ओके, आई होप आई एम वेरी क्लियर नाउ स्टूडेंट्स. इट हैज अ पोलार हेड. दिस ब्लू कलर इज पोलार हेड स्टूडेंट्स, एंड इट हैज अ नॉन पोलार टेल. एंड अगेन, जैसे अपन सैंडविच बनाते हैं स्टूडेंट, सैंडविच ऊपर से ब्रेड, नीचे ब्रेड, और बीच में रहता है प्रिया. क्या रहता है? प्रिया ने अभी भी खाया सैंडविच, अभी अभी अपन ने खिलाया उसको.
दोनों ब्रेड के बीच में क्या रहता है प्रिया? अगेन पोलार हेड स्टफिंग. ओके वेरी गुड. एंड देन वी हैव नॉन पोलार टेल. चेक करो स्टूडेंट्स, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर मुझे दिखाई देगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन में. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज फॉर्म्ड अप ऑफ बाई लेयर्ड. दो दो लेयर दिखाई दिया ना स्टूडेंट्स, ये एक लेयर ये दूसरा लेयर. नाउ नाउ स्टूडेंट्स चेक करो, जस्ट बिसाइड्स दिस लेयर अगेन आई हैव दिस पोलार हेड नॉन पोलार टेल non-polar tail. It will go on arranging itself in this pattern. Okay, students? This will be repetitive now. Ye dekho. Ye dekho. So if you ask me, if Sakshi mujhe poochti hai, sir, what name you will give to this structure? Just the one unit or maybe this one unit? What should we call them? To Pooja ne mujhe already message mein bhej diya hai. Sir, mere paas inke liye ek achha naam hai. मैंने अच्छे से पता लगाया इसका नाम. और इसका नाम क्या है स्टूडेंट्स? व्हाट इज द नेम ऑफ द स्ट्रक्चर? व्हाट इज द नेम ऑफ द स्ट्रक्चर? फॉस्फोलिपिड. वेरी गुड, वेरी गुड. फॉस्फोलिपिड. ओके, इट इज नोन एज फॉस्फोलिपिड. एम आई क्लियर ऑन दिस स्टूडेंट्स? एस्पेशली न्यू कमर्स, प्लीज लेट मी नो इफ आई एम क्लियर विद दिस. फॉस्फोलिपिड. Phospholipid. So can I say I can see two layers of phospholipid students. Ye upar ek layer ho gaya aur niche ek layer ho gaya. Can I see two layers over here? And this is how they are arranged students. This is how they are arranged in the plasma membrane. Ye dekho. So these blue dots are phospholipid. And I can see the non-polar tail also. So one, टू, ये देखो इस तरह से है ना. सो अगेन आई ड्रॉ अ फॉस्फोलिपिड पोलार हेड. टू पोलार हेड्स आई हैव ड्रॉन. नाउ आई विल ड्रॉ नॉन पोलार टेल. नॉन पोलार टेल ऐसे कुछ थ्रू आउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन दे विल बी अरेंज्ड. आई विल कम टू द प्रेजेंटेशन आल्सो वेरी नाइसली. वी विल वॉच देम इन द इमेज आल्सो. But this is just for your understanding. So that you understand ki which is what is phospholipid over here. Why do I say it is possible to be bilayer students? Am I clear over here? Yes, newcomers. Kanak, is this clear? Sir. Kanak? Yes, sir. Very good. Very good. Bushra Khan, what about you? Bushra Khan, are you understanding? Can you please explain this once again? Okay, sure. Let us explain this once again. Okay, so plasma membrane ke andar kya hota hai? Wo we are trying to explain. All right, that we're trying to explain. Suppose this is plasma membrane. Okay, this is plasma membrane. हमने zoom कर लिया plasma membrane के अंदर, अपन ने zoom in कर लिया. तो हमको क्या नजर आएगा plasma membrane में? I can see a polar head. This is known as polar head. Okay, this is known as polar head. And then I can see a non-polar tail. Okay, this is known as non-polar tail. When I say polar head, what do I mean? I mean it is a water-soluble part. Okay, students, this is water-soluble part. Water-soluble section. All right, Bushra Khan, is this clear? Itna samajh mein aa gaya. Huh? Good. ओके नाउ ये अकेला नहीं है, इसका दोस्त भी है. उल्टा ये देख इस तरह से, ये पोलार हेड एंड नॉन पोलार टेल. अंडरस्टूड? ऐसे इन्वर्टेड पोजीशंस. ओके एंड आई कैन इजीली से दिस इज नॉन वाटर सोल्यूबल और आई कैन से दिस इज लिपिड सोल्यूबल पार्ट, ऑयल सोल्यूबल पार्ट. सो दिस इज वाटर सोल्यूबल पार्ट, दिस पोलार हेड. बोथ द पोलार हेड्स आर water soluble parts and this tail is oil soluble part. Bahut simple hai. Is this very simple? Is it very simple? Yes, Rishita. Rishita, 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 Rishita. Jenny. Yes, sir. Very good. Zoha, Alfi Ansari, Adi Pura, Manav Gandhi, Pala Chauhan, Drasika. Drasika gayab ho gayi. Yes, students.
यस सर ओके ओके चलो चलो लेट अस गो बैक टू दिस नाउ लेट अस गो बैक टू दिस नाउ सो नॉन पोलर हेड polar head non polar tail I'm so sorry this is non polar tail I'm so sorry this is non polar tail yes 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 okay understood so polar head non polar tail polar head non polar tail now pure plasma membrane mein kaise dikhta hai wo ab janne ki koshish karenge okay bushra khan theek hai aage chale jaye ye dekho aage chale jate hain apan so isko delete kar diya maine अब मुझे एक चीज तो समझ में आ गई अब मैं पूरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे दिखता है वो समझने की कोशिश करूंगा ठीक है सो लेट मी ड्रॉ लाइंस ये देखो लाइंस आई कैन सी पोलर हेड ओवर हियर अक्रॉस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पूरे प्लाज्मा मेम्ब्रेन में ऐसे गोल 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 क्या बना दिया मैंने पोलर हेड एंड ओवर हियर ये क्या है स्टूडेंट्स टेल मी व्हाट इज दिस ओके अच्छे से सब कुछ बाउंसर जा रहा है कंफ्यूजन अच्छा हो रहा है नींद अच्छी आ रही है नहीं आ रही नींद ही नहीं आ रही थोड़ा तो नींद आ रही है थोड़ा सा नींद नहीं आ रही थोड़ा भी नहीं आ रही आप लोगों ने खाना नहीं खाया इस वजह से नहीं आ रही खाना खाओगे तो नींद आएगा ओके अभी प्रिया इज अज्यूमिंग कि मैंने सैंडविच खा लिया है ओके इट वाज वेरी नाइस ग्रिल सैंडविच बाय द वे थोड़ा तीखा ज्यादा था बट अच्छा था नाउ दिस इज टाइम टू ओके ओके मे बी इट इज बिकॉज मे बी बिकॉज थोड़ा सा रिपीट हो रहा है अमीज दैट्स वाई श्योरली है ना ओके ओके इफ इट इज एनाटॉमी अच्छा नॉट इफ इट इज एनाटॉमी आई डिडंट गेट यू क्या बोला मुझे समझ में नहीं आया अच्छा इट इज इंटरेस्टिंग ओके यस करेक्ट है अक्षय करेक्ट है ओके चलो स्टूडेंट्स आगे बढ़ जाते हैं Let us move ahead. Let us move ahead. So this is plasma membrane. This is something like plasma. हाँ, now can I use the term now bilayer students? ये देखो अब आपको समझ में आएगा. So this is one layer students. This is one layer of phospholipid. है ना phospholipid क्या हो गया? बताओ. This structure is known as phospholipid. Okay? This one structure is known as phospholipid. This one structure is known as phospholipid. This one structure is known as phospholipid. समझ में आ गया? सारे phospholipids हैं. So how many layers of phospholipids do I have over here? How many layers of phospholipids do I have over here? Two. Very good. One and two. So therefore I say phospholipid bilayer. Plasma membrane is formed up of phospholipid bilayer. Am I understood up till now, students? यहाँ तक clear है बातें? यहाँ तक clear है? Yes, sir. Very good. Let us go immediately on to the presentation. फटाफट से presentation में चले जाते हैं ठीक है So यहाँ पे आ जाता हूँ मैं quickly. And ये वाले segment को I'll skip because individually अपने individually पे आएंगे ही So this is plasma membrane. Okay? This is how plasma membrane would look like. If I can zoom, now you can see phospholipids. दिख रहा है phospholipid bilayer on your screen. Can you see phospholipid bilayer? All of you, you can see globular head, है ना head दिख रहा है मुझे red color का ये देखो I'll use laser also if you want ये देखो यहाँ पे wait let me use pen ठीक है laser से काम नहीं चलेगा ये जो है students this is polar head है ना then this part over here this is non polar tail correct students so polar head non polar tail polar head hai na aise lines mein aa gaya dekho polar head non polar tail polar head is tarah se bilayer structure ready ho gaya mera so this is clear very much clear hai na students now jab bhi aap bologe polar head whenever you say polar head check karo on your screen check karo students polar head is always the
water soluble part. Polar head is always the water soluble part. Now this term is very very important to understand. ये term बहुत सारे अपने old students को भी शायद ना समझा हो. So I would like to repeat this term. Water soluble part is also known as hydrophilic. Very good. Hydrophilic part. Hydrophilic head. Polar head भी बोल सकता हूँ. Hydrophilic also, because hydro indicates water, philic means loving. So water loving, water soluble. So I can say it is polar head or hydrophilic head or oil heating. Oil से डरूंगा. Very books. Very very good. Very good. So the third term is students. Third term for the same thing is lipophobic. क्या term है? Lipophobic. Check करो. I'm writing in red. Lipophobic head. Lipophobic head. So these are the three terms for the same structure. इसी head को हम क्या क्या नाम दे सकते हैं? Polar head और hydrophilic head और lipophobic head. Is this clear to everyone? सबको समझ में आ गया अच्छे से? बहुत simple है, बहुत simple. This is very simple. Anybody has any issues over here? Please ask me on audio. Ask me on audio. Sir? Yes. Sir, phobic means fear. Correct. Phobic, phobia. Phobia matlab something which I fear, something which I am not comfortable with, something which I am against, something which I am apart from. Yes. So lipophobic, it is, okay, it is oil insoluble. Oil se milega nahi. Oil immiscible. It will not mix properly with oil. Okay, next students, next. Now, let us go through the terms which we have for non-polar tail. So either you call it simply non-polar tail, or I can call it lipophilic tail. Okay, what about hydro? Hydrophobic. Shabash, very good Rasika. Hydrophobic tail, or I will say lipophilic, because it is lipophilic oil, tail. Oil loving, oil soluble hai na ye. So lipophilic tail. Samajh mein aa gayi baat? Ye puri baat samajh mein aa gayi students? Naushik, yes, what about you? Yes sir. Very good. Let us move ahead students. So plasma membrane I've understood very nicely. है ना, प्लाज्मा मेंब्रेन समझ में आ गया. आई होप यू आल्सो टेकिंग द स्क्रीनशॉट. ओके, आई होप यू आर नॉट राइटिंग मच. आई होप यू आर लिसनिंग टू मी वेरी नाइसली एंड आल्सो यू टेकिंग स्क्रीनशॉट्स. एज आई सेड, दिस सेशन इज गोइंग टू गेट, इट इज ऑलरेडी गेटिंग रिकॉर्डेड. सो ये सेशन पूरा यूट्यूब चैनल पे अपने चले जाएगा. आपको मैं लिंक भी भेज दूंगा. यू कैन रिविजिट, यू कैन एंजॉय राइटिंग एज मच एज यू वॉन्ट. ठीक है, यूट्यूब पे ये लेक्चर ऑन करके अच्छे से लिखते रहो उसको. 5-5 times लिखो, पूरा मजा लो लिखने का. जिसको लिखने में मजा आता है बहुत, वैसे सब लिख दूंगा, फुल स्टॉप भी लिख दूंगा. अगर सर ने ऐसा किया ना, ये वाला ऐसे किया ना गलती से, मैं भी ऐसे कर दूंगा. आई विल कॉपी एवरीथिंग, प्रॉपर नोट्स बना लेंगे. सो वैसा नहीं करना, आपको ध्यान देना, लेक्चर पे ध्यान देना है. लिखने वाला पार्ट बाद में करो. यू कैन राइट सर्टन थिंग्स, बट डू नॉट फोकस ऑन एवरीथिंग. ओके स्टूडेंट्स, आप स्क्रीनशॉट लेकर आगे बढ़ जाओ. ये देखो, दिस इज हाउ प्लाज्मा मेम्ब्रेन वुड लुक लाइक. चेक करो स्टूडेंट्स, this is how plasma membrane would look like. Please check. ये देखो, ये side view है. Now, ये देखो students. Please focus on the labelings which I'm asking you to focus on. Okay students, phospholipid bilayer. Can I see phospholipid bilayer over here? Students, check करो. Can I see phospholipid bilayer over here very easily? अच्छे से दिखाई दे रहा है मुझे. कोई भी tension की बात नहीं है. अच्छे से समझ में आ गया मुझे, right है students? Yes sir. Okay, now we have certain proteins. याद आ रहा है proteins के बारे में? There are certain proteins which are towards the periphery. बाहर की तरफ कुछ proteins दिख रहे हैं मुझे. कौन से proteins हैं students? Check करो. Yes. Peripheral proteins. Peripheral proteins. Very good. Over here you can see students. देखो ये वाला protein check करो. ये वाला protein check करो. Is it across the membrane? Is it across the membrane or only towards the outer side? Only towards the outer side. Towards the outer side. Just more towards the outer side.
Very good, Shabash Palak. It is more towards the outer side. It is on the periphery. It is on the periphery. Peripheral, central. Peripheral, central. Are you understanding the term? Peripheral, central. So now, kabhi kabhi perimeter, perimeter. Maths mein humne padha hai. Peripheral, away from center, and then center. So peripheral matlab kya? Dur. बाहर की तरफ दूर. सो पेरिफेरल प्रोटीन्स यहाँ पे लेबलिंग है. पेरिफेरल प्रोटीन्स आर द प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन बट दे आर प्रेजेंट टुवर्ड्स द आउटर साइड. दे कैन बी एक्सट्रैक्टेड आउट इजिली. उनको हम आसानी से निकाल सकते हैं. ओके स्टूडेंट्स. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में आपने सबसे पहले क्या पढ़ा? फॉस्फोलिपिड्स. अपार्ट फ्रॉम फॉस्फोलिपिड्स वी ऑल्सो हैव सम अदर कंपोनेंट्स जिनके बारे में हम यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं. ओके. सो अपार्ट फ्रॉम फॉस्फोलिपिड्स वी ऑल्सो हैव प्रोटीन्स. देर आर टू टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स. फर्स्ट टाइप इज पेरिफेरल प्रोटीन विच इज टूवर्ड्स द आउटर साइड. एंड देन स्टूडेंट्स वी हैव अनदर टाइप ऑफ प्रोटीन विच इज अक्रॉस द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. थ्रू आउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन आता है. सो ऐसे प्रोटीन को हम क्या बोलते हैं बताओ स्टूडेंट्स? इंटीग्रल और इंट्रिंसिक. लाइक फॉर एग्जांपल दिस केस. ये देखो, चेक करो स्टूडेंट्स, दिस वन दिस प्रोटीन. इट इज अक्रॉस द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. थ्रू आउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन गया है. करेक्ट है. पूरे प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस कर रहा है. चेक करो प्लीज, चेक फॉर योरसेल्फ. चेक करो स्टूडेंट्स नाउ. ये देखो, दो मैं आपको सर्कल कर दूं रेड कलर में. ये देखो, ये रेड सर्कल में जो आई एम सर्कलिंग, दिस ओवर हियर इज पेरिफेरल प्रोटीन स्टूडेंट्स, एंड दिस ओवर हियर आई कैन से दिस इज इंटीग्रल प्रोटीन. दिस इज इंटीग्रल प्रोटीन. इज दिस अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? समझ में आ गई बात? यस सर. समझ में आ गई बात आस्था? समझ में आ गया आस्था? यस सर. Okay, very good. So I'll revise very quickly. Plasma membrane, outermost layer is, students, outermost layer in eukaryotic cell can be? Cell wall or plasma membrane. Okay, very good. In case of plant cells, it has to be cell wall. Correct, students? Hai na? In case of animal cell, in case of human beings, in Adrita ke cell ka outermost membrane kaun hai? She will say plasma membrane. है ना? मुस्कान को पूछेंगे, मुस्कान तेरे हर एक सेल का बाहर आउटरमोस्ट लेयर कौन सा है? मुस्कान विल से प्लाज्मा मेम्ब्रेन. मानसी को पूछेंगे, मानसी विल से प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सब प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलेंगे. अनलेस वी आर प्लांट्स ओवर हियर. अनलेस वी आर प्लांट्स, सो वी विल नॉट से सेल वॉल, विल से प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सेल वॉल इज मेड अप ऑफ डैश डैश डैश. हेमिसेल्युलोज पेक्टिन. वेरी गुड. नेक्स्ट, plasma membrane is made up of bilayered dash. Phospholipid. Very good. Either you say phospholipid bilayer or bilayered phospholipids molecules. Okay? Apart from phospholipid bilayer, plasma membrane also shows two types of proteins. Which are those two types? Peripheral and integral. ये देखो, इसका नाम लिख दूं मैं यहाँ पे, अगर आपको नाम नहीं समझ में आ रहा तो. इंटीग्रल, ठीक है. बुशरा, समझ में आ रहा है सब कुछ? बुशरा खान, समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है. कौन सा नहीं समझा बता मुझे, कौन सा नहीं समझा? ये जो अभी आपने समझा है ना, ये सेल मेम्ब्रेन, वो सब नहीं समझा. सेल मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड वाला पार्ट समझा? फॉस्फोलिपिड वाला. हेड, पोलर हेड, नॉन पोलर टेल. हाँ वो समझा ना. तो यहाँ पे इस डायग्राम में दिख रहा है वो हेड एंड टेल? दिख रहा है इस डायग्राम में कहीं पे? देख के बता मुझे, दिख रहा है कहाँ पे हेड एंड टेल दिख रहा है? हाँ हाँ. वेरी गुड. ये देख यहाँ पे मुझे हेड दिख रहा है. करेक्ट है. ये रहा हेड, है ना. फिर ये रहा टेल, दिख रहा है. फिर से ये रहा टेल, एंड ओवर हियर आई कैन सी हेड. क्लियर है? इतना बात क्लियर है? वेरी गुड. सो आई कैन सी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन बहुत सारे
फॉस्फोलिपिड से बना हुआ है. इज दैट क्लियर बुशरा खान? इज दैट क्लियर? यस. ओके, वेरी गुड. अभी इनके बीच बीच में बुशरा को क्या क्या दिखता है पता है? बुशरा बोलती है सर मेरे को फॉस्फोलिपिड्स के अलावा ये भी दिख रहा है, ये क्या है? व्हाट इज दिस? तो आई विल से कि फॉस्फोलिपिड्स के बीच बीच में कुछ प्रोटीन्स भी है. ओके, देयर आर सर्टेन प्रोटीन्स ऑल्सो. बुशरा ये देख, सपोज दिस इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सपोज दिस इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन, है ना? सो इन प्लाज्मा मेम्ब्रेन आई कैन सी फॉस्फोलिपिड बायलेयर इस तरह से, बट इन बिटवीन आई सी प्रोटीन्स ऑल्सो. ओके, सो देर आर सर्टन प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट अक्रॉस द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ऐसे बड़े बड़े प्रोटीन है जो थ्रू आउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन नजर आएंगे मुझे, और कुछ ऐसे प्रोटीन्स हैं जो सिर्फ बाहर की तरफ, ऐसे छोटे से, खाली बाहर की तरफ, पूरे प्लाज्मा मेम्ब्रेन में नहीं नजर आते, खाली ऊपर की तरफ, बाहर की तरफ रहेंगे. समझ में आया उषा? समझ में आया ये? हाँ. तो ये वाला जो प्रोटीन है ना, ये वाला जो थ्रू आउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन रहता है, ये वाला, इस प्रोटीन को देख यहाँ पे तुझे दिखाई दे रहा है, ये देखिए, ये वाला देखो थ्रू आउट प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिखाई दे रहा है, करेक्ट है? है ना? सो ऐसे प्रोटीन को हम क्या बोलते हैं? इंटीग्रल प्रोटीन. क्या बोलते हैं इसको? इंटीग्रल प्रोटीन. ओके, देन ऐसे प्रोटीन जो खाली बाहर की तरफ है, पूरे प्लाज्मा मेम्ब्रेन में नहीं प्रेजेंट है, खाली बाहर की तरफ है, उसको हम क्या बोलते हैं? पेरिफेरल प्रोटीन. वी कॉल इट एज पेरिफेरल प्रोटीन्स. इज दैट क्लियर नाउ? इज दैट क्लियर नाउ? यस. शाबाश. सो यू हैव टू कीप ऑन रिपीटिंग विथ मी. ओके, यू हैव टू कीप ऑन रिपीटिंग विथ मी. नाउ एडवांटेज फॉर यू वॉज your camera is on, so I could see your face and I could easily recognize ki cheeze bahut acche se bouncer ja rahi thi, isliye mujhe samajh mein aa gaya aur main tujhe wapas repeat kar paya. And that is why I am trying to convey to each and every student, you have to keep your camera on so that I can read your faces and I can see if you're getting confused or not. Okay, because aapne jo profile pics rakhi hain ek se ek ekdam khatarnak wali bahut logon ne, तो उससे कुछ कन्वे नहीं होता आपको, समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है. दिखने में अच्छा है प्रोफाइल पिक्स, बट आई कैन नॉट मेक आउट व्हेदर यू अंडरस्टैंडिंग और नॉट. ओके, सो अपार्ट फ्रॉम फॉस्फोलिपिड्स आई कैन सी इंटीग्रल प्रोटीन, आई कैन सी पेरिफेरल प्रोटीन. आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर टू यू नाउ. है ना बुशरा? क्लियर है? निधि मेहता? यस. कनक? अर्पिता? व्हाट अबाउट यू पीपल? यस सर. यस सर. यस सर. ओके, वेरी गुड. सिमोन? व्हाट अबाउट यू सिमोन? यस सर. शाबाश. ओके, वेरी गुड, वेरी गुड. चलो लेट अस मूव अहेड. सो प्रोटीन्स तो हो गए स्टूडेंट्स, इंटीग्रल प्रोटीन एंड पेरिफेरल प्रोटीन. नाउ एज रेबेका सेड, रेबेका ने क्या वर्ड यूज किया सुना आप सबने? शी सेड इंटीग्रल प्रोटीन आर आल्सो नोन एज इंट्रिंसिक प्रोटीन्स. इंटीग्रल प्रोटीन्स आर आल्सो नोन एज इंट्रिंसिक प्रोटीन्स. ये अब ऑल्टरनेटिव टर्म्स खाली हम देख रहे हैं स्टूडेंट्स, देखो alternative words अब देख रहे हैं, alternate terms. So integral proteins are also known as intrinsic protein. Okay, then peripheral protein is also known as extrinsic protein. वेरी गुड, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन. कौन सा प्रोटीन अपन आसानी से बाहर निकाल सकते हैं बुशरा खान? यू टेल मी, कौन सा प्रोटीन आराम से बाहर निकाल लेगी बुशरा? इंटीग्रल प्रोटीन को या पेरिफेरल प्रोटीन को, जो एकदम बाहर की तरफ है या पूरा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में है, किसको आसानी से बाहर निकाल सकते हैं हम? पेरिफेरल. पेरिफेरल पक्का है ये आंसर? नहीं पक्का है? नहीं पक्का है? ओके, पक्का आंसर है ये. दिस इज राइट आंसर. पेरिफेरल प्रोटीन्स कैन बी एक्सट्रैक्टेड आउट इजिली. पेरिफेरल प्रोटीन्स कैन बी एक्सट्रैक्टेड आउट इजिली, कैन बी रिमूव्ड इजिली. देयरफॉर दे आर नोन एज पेरिफेरल और एक्सट्रिंसिक प्रोटीन्स. ओके स्टूडेंट्स, इफ यू वांट यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट. आई विल मूव अहेड ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक पे चले जाता हूँ. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक पे चले जाता हूँ. चलो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं. लेट्स गो बैक टू द प्रेजेंटेशन नाउ. ऐसे रेबेका बीच बीच में ऐसे सब टर्म्स यूज करती है ना, तो हमको इसलिए उसको एक्सप्लेन करना पड़ता है. ओके, चलो.
आगे चलते हैं. So that was correct term used by her. Peripheral, extrinsic, integral, intrinsic. Okay. What about that? Then next. अभी प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फंक्शन हमको समझना जरूरी है. प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फंक्शन हमको समझना जरूरी है. अपार्ट फ्रॉम दीज कंपोनेंट्स, वी ऑल्सो हैव फ्यू मोर कंपोनेंट्स. प्लाज्मा मेम्ब्रेन में और भी कुछ चीजें हैं, जैसे कि वी कैन ऑल्सो सी कोलेस्ट्रॉल. स्टूडेंट्स आपको दिख रहा है इस डायग्राम में, कार्बोहाइड्रेट मुझे दिख रहे हैं. सो आई कैन सी कार्बोहाइड्रेट ऑल्सो, आई कैन सी कोलेस्ट्रॉल ऑल्सो. ये देखो, ये रहा कार्बोहाइड्रेट, यहाँ भी दिया है उन्होंने, लेबलिंग कर रखी है. देन आई कैन, ओवर हियर दे हैव नॉट लेबल्ड, लेट मी सी, हाँ यहाँ पे लेबलिंग नहीं किया. बट यू ऑल्सो हैव कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. देयर आर कंपोनेंट्स, डिफरेंट कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, बट दीज आर द मेजर वंस जो हमने अभी अभी पढ़ा, फॉस्फोलिपिड्स. ओके, आई विल कम टू दिस पार्ट नेक्स्ट. स्टूडेंट्स ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है ना, याद है अपन ने ये पढ़ा था. अभी वापस से रिपीट करेंगे अपन, फिर से इसको, इसका मजा लेते हैं. इसमें क्या क्या हमने पढ़ा था स्टूडेंट्स, व्हाट ऑल थिंग्स वी हैड स्टडीड. पैसिव डिफ्यूजन, सिंपल डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन. नाउ हमेशा स्टूडेंट्स, ऑलवेज व्हेन वी आर अबाउट टू स्टडी एनीथिंग, हमेशा अपने आप को पूछो कि आप, मैं ये क्यों पढ़ रहा हूँ और मैं ये क्या पढ़ रहा हूँ. पहले आपको ये समझना जरूरी है, बिकॉज एज ए स्टूडेंट we generally tend to have this tendency ki bas ab 2 baje tak mujhe baithna hi hai, to aap aise chupchap baith jaoge aur sunte rahoge, theek hai, bolte raho. To usme kya hota hai ki aap khali, matlab you're just accepting things which I'm throwing from here, you're not consuming them, you're just accepting them, aur kuch nahi. Aapko consume bhi karna padega. So now let us assume कि suppose this is one the outermost layer, ठीक है, cell wall, and then I have this plasma membrane. अगर मैं human body की बात करूं तो cell wall में निकाल देता हूं. चलो human body की बात कर लेते हैं students, human body की बात कर लेते हैं. ये रहा मेरा plasma membrane, outermost layer. Human body में cell wall नहीं होगा, human body में cell wall नहीं होगा, directly plasma membrane पे आ जाएंगे. Okay, now सपोज ये सेल के बाहर, सपोज ये सेल के बाहर स्टूडेंट्स यू हैव दिस मटेरियल आउटसाइड दिस सेल. ओके, यू हैव दिस, सपोज ग्लूकोज है, ग्लूकोज, आई विल शो ग्लूकोज बाय दिस जी. ठीक है, कितना ग्लूकोज है स्टूडेंट्स बाहर, सेल के बाहर कितने ग्लूकोज हैं, टेल मी कितने ग्लूकोज आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, हाउ मेनी ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स. Six glucose molecules, very good. So out of these six glucose molecules, bahar hai, suppose, and achha, bahut saare. Priya ko bahut saare dikh rahe hai. Okay, Priya. Six glucose molecules. Okay, next. Inside this cell, how many glucose molecules I can see, students? Two. Simple hai. Two inside the cell, six outside the cell. Kahan pe ho gaya high concentration, students? Space, ठीक है, extra cellular space. Suppose अगर मैं आपको पूछता कि students extra cellular space is filled with a fluid, क्या नाम दोगे उस fluid का? Cytoplasm. No. Extra cellular space is filled with a fluid. सिंपल नाम है, आवाज नहीं आई पूजा. मैट्रिक्स. नो. मिडिल लैमेला. नो. अरे सिंपल सा नाम है, एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस इज फिल्ड विद. नहीं, एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस इज फिल्ड विथ. रमीज टेल मी द आंसर. रमीज कहाँ गया?
रमीज है क्या लेक्चर में? एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस इज फिल्ड विथ एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड. एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस इज फिल्ड विथ एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड. प्रोटोप्लाज्म यू कैन नॉट से. मुझे चैट बॉक्स में प्रोटोप्लाज्म भी आया, बट प्रोटोप्लाज्म सेल के अंदर रहता है, सेल के बाहर नहीं रहता. ठीक है, तो दिस इज वेरी जनरल टर्म. This is very general term. Extracellular space filled with extracellular fluid. Okay. Yes, Noshin. Tell me. Sir, can we call it a tissue fluid also? Yes, we can call it as tissue fluid also. Tissue fluid also. Surely we can call it. Now, this is very general term which I have used to use. बहुत general term मैंने use किया. Okay. चलो आगे बढ़ जाऊँ मैं. Now. Which is this space, students? इस space को मैं क्या बोलूं? ये जो space है इसको क्या बोलूं? Intracellular space. Intracellular. समझ में आया? Cell के अंदर उसको बोलेंगे intracellular. Cell के बाहर है तो हम बोलेंगे extracellular. समझ में आ गया? अभी आप भी अपने घर पे आपके bag के अंदर जो चीजें रहेंगी आप क्या बोलोगे उसको? Intra bag. और बैग के बाहर आउट्रा बैग मत बोलना, उसको बोलना एक्स्ट्रा बैग. ठीक है, बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो गए तो इंट्रा आउट्रा. वाओ, इंट्रा आउट्रा फिर याद आएगा ना, इंट्रा एक्स्ट्रा है, इंट्रा आउट्रा नहीं है, इंट्रा एक्स्ट्रा है. ओके, सो दिस इज एक्स्ट्रा सेल्यूलर स्पेस नहीं होके इंट्रा सेल्यूलर स्पेस. और भी एक नाम दे सकता हूं मैं आसानी से. There is another name to this. ये तो जनरल वर्ड है. कोई और नेम आपको याद आ रहा है? एनीवन? देखो ये एक नुकसान होता है एक्स्ट्रा थिंकिंग का. तो अपन एकदम ज्यादा एक्स्ट्रा सोचते तो अपन रॉन्ग करते हैं, तो अपन सिंपल सी चीज नहीं बता पा रहे. यू पीपल विल लाफ एंड आई विल टेल यू द आंसर. इस स्पेस का एक और नाम क्या हो सकता है? ज्योतिका, टेल मी. ज्योतिका, वेरी गुड. अल्फिया अंसारी, शाबाश. अल्फिया अंसारी, अद्रिता, करेक्ट आंसर्स, शाबाश. यस अद्रिता, टेल मी योर आंसर ऑन ऑडियो. वेल डन रमीज. साइटोप्लाज्म. This is cytoplasm, na? है कि नहीं है ये cytoplasm? Yes, sir. This entire region is cytoplasm. Correct है students? क्योंकि हम intra-extra के terms में बातें कर रहे हैं तो हम cytoplasm को भूल गए. अब intracellular का दूसरा नाम क्या रहेगा? अब tough नाम, I'll create a new word now. Let me create a new word. अब हम scientist बन जाएंगे. Intracellular. Intracellular. So the term is cytoplasm. Okay? All right. Sabko samajh mein aa raha hai? Kanak Meena, you tell me. Bushra Khan, what about you? Ye baatein samajh mein aa rahi Bushra? Koi problem yahan pe? Yes, understood. Very good. Shabash. Astha, what about you, Astha? Astha, this is your first session? Yes, sir. Okay, good. So, सब अच्छे से नहीं समझ में आ रहा है या अच्छे से समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है. Okay, good. ठीक है. So, it is also known as cytoplasm, students. I'll write over here cytoplasm. Who will tell me another term for cytoplasm? Plasma lemma. Wrong. Cytosol. Cytosol is right answer. Cytosol is right answer. I think I heard it from Adrita as well as Jyotika. Cytosol. Correct, students? Cytoplasm, cytosol, intracellular space. I'll come back to the concept. Jo apan padhai kar rahe the, us concept pe wapas aata hun. Theek? So, glucose kahan zyada hai extracellular? Kahan kam hai intracellular? Kahan kam hai cytoplasm? Kahan kam hai cytosol? So, if glucose is now moving from, अगर ग्लूकोज को मैं मूव कर रहा हूं
फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन स्टूडेंट्स. अगर ग्लूकोज इस डायरेक्शन में मूव करता है, इफ ग्लूकोज इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन, इफ ग्लूकोज इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन, फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन रीजन टू लो कॉन्सेंट्रेशन रीजन, इट इज नोन एज पैसिव डिफ्यूजन. इट इज नोन एज स्टूडेंट्स, क्या बोलेंगे इसको हम? वेरी गुड. दिस ट्रांसपोर्ट इज नोन एज पैसिव डिफ्यूजन. पैसिव डिफ्यूजन, ठीक है. तो ये आप क्यों पढ़ाई कर रहे हो, ये मैं क्यों पढ़ा रहा हूं आज आपको ये समझाने के लिए कि हाउ प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज गोइंग टू अलाउ थिंग्स टू गो अक्रॉस इट. प्लाज्मा मेम्ब्रेन अपने अक्रॉस चीजों को कैसे जाने देता है, तो वो मैकेनिज्म हम आज समझ रहे हैं. समझ में आ गया बातें स्टूडेंट? समझ में आ गई ये बातें? क्लियर है एवरीवन? क्लियर? एंजॉय करो, टेंशन मत लो. मुझे कुछ कुछ बच्चे ऐसे दिख रहे हैं जो एकदम टेंशन, मतलब ऐसा लग रहा है शिट यार बायो ना, सच में यार मेरे को नहीं लेना था बायो. मैं नहीं लेना बायो कैंसर, इसी वजह से मेरे को बायो नहीं लेना था, क्योंकि बायो डराया भी था मेरे को. मेरे दोस्त ने मुझे डराया भी था अच्छे से, बट स्टिल मैं नहीं मानी और मैंने बायो ले लिया. एंड देखो क्या हो रहा है अभी. तो आपको टेंशन नहीं लेना है स्टूडेंट्स, आपको टेंशन नहीं लेना है. यू हैव टू अंडरस्टैंड कि आप क्या पढ़ाई कर रहे हो. हम क्या पढ़ाई कर रहे हैं? हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन समझ लिया क्या होता है ना. नाउ वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू चीजें कैसे आएंगी जाएंगी. समझ में आया? वो हम मैकेनिज्म पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं. सपोज कोई चीज बाहर, सेल के बाहर हाई कॉन्सेंट्रेशन में, वो सेल के अंदर कैसे आएगी? बाय पैसिव डिफ्यूजन. ओके, कोई एनर्जी की जरूरत नहीं है. मैंने एग्जांपल लिया था आपको लोकल ट्रेन वाला, याद आ रहा है लास्ट टाइम? लोकल ट्रेन. सो लोकल ट्रेन में अगर प्लेटफॉर्म पे बहुत भीड़ है, बहुत गर्दी है प्लेटफॉर्म पे, और खाली ट्रेन आके खड़ी हो गई प्लेटफॉर्म पे, हम सब भाग के ट्रेन में घुस जाएंगे, है ना, भाग के ट्रेन में घुस जाएंगे. अगर सपोज आप भी भीड़ में खड़े हो, इफ यू आर वन ऑफ देम, यू विल नॉट हैव टू इन्वेस्ट एनी अमाउंट ऑफ एनर्जी. कुछ भी एनर्जी आपको इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, आपको धक्का मार के अंदर लेकर चले जाएंगे ट्रेन में, है ना. आपको समझ में भी नहीं आएगा कब आप ट्रेन के अंदर आ गए, वाओ. और आपको कोई एक धक्का मार के सीट पे बिठा देगा, बैठ जा वहां पे बीच में, क्या खड़ी है, नॉनसेंस. तो आप ऐसे सीट पे बैठ गए अचानक, हेलो वाओ यार, दिस इज सो गुड, फ्री सर्विस मिल रहा है. सो दैट इज फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन, एंड दैट इज नोन एज पैसिव डिफ्यूजन. एनर्जी नीडेड ओवर हियर. टेल मी स्टूडेंट्स, एनर्जी चाहिए क्या मुझे? नो सर. नो. तो आप ये इस पूछो, इस ग्लूकोज को पूछो, ग्लूकोज तुझे एनर्जी चाहिए क्या हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में जाने के लिए? ग्लूकोज बोलेगा नो. सो पैसिव डिफ्यूजन विल नॉट नीड एनी एनर्जी. Passive diffusion will not need any energy. Okay, students, so हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? No ATP. ATP तो बताया ना, energy. Adenosine triphosphate, ATP. या फिर यहाँ पे मैं simple लिख देता हूँ, No energy needed. Okay, students, No energy needed. बात खत्म. Sir, क्यों okay. नहीं चाहिए energy? ओके, क्यों नहीं चाहिए एनर्जी? बिकॉज यू आर मूविंग फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन जोन. फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन, अंडरस्टूड? फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन रीजन टू लो कॉन्सेंट्रेशन रीजन, सो देयर इज नो नीड ऑफ एनर्जी. इज दैट अंडरस्टूड कनक? अच्छा, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं कनक के लिए. एक तो समझा समझा. हाँ ओके, एक एग्जांपल मैं ये लेने वाला था कि अगर सपोज जो अपन ने बॉल का एग्जांपल लिया था, अगर मैं टेरेस पे खड़ा हूँ और टेरेस से, बिल्डिंग के टेरेस से मुझे बॉल नीचे फेंकना है ग्राउंड फ्लोर पे, तो मुझे एनर्जी लगेगा क्या? बुशरा टेल मी, कितना एनर्जी लगेगा बॉल फेंकने के लिए नीचे? बहुत ज्यादा एनर्जी? नहीं, नो एनर्जी. वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. शी सेड नो एनर्जी. शाबाश, दैट इज राइट आंसर. हमको एनर्जी नहीं लगेगी. बट इफ आई आस्क बुशरा की तुझे ग्राउंड फ्लोर से टेरेस पे बॉल फेंकना है, 20 फ्लोर्स की बिल्डिंग है, 20 फ्लोर्स, बुशरा कितना एनर्जी लगेगा? A lot of energy. Lots of energy. Very well done. Lots of energy.
सो वहां एनर्जी जरूर लगेगी, करेक्ट है स्टूडेंट्स? तो अपन उस टाइप पे भी आएंगे। सो अगर आप मुझे पूछोगे सर ऐसे होना है तो क्या होगा बताओ, ये देखो स्टूडेंट्स, ये थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं मैं, ठीक है? लेट मी से अब मुझे आंसर आप दे पाते हो कि नहीं दे पाते हो, एंड आई वॉन्ट दिस आंसर फ्रॉम न्यू स्टूडेंट्स, नए स्टूडेंट से मुझे ये आंसर चाहिए, ठीक है? ओके, दृष्टिका विल नॉट आंसर, डोंट वरी, अद्रिता विल नॉट आंसर, ये लोग कोई भी आंसर नहीं करेंगे, ओके? दृष्टिका इज लीस्ट इंटरेस्टेड, जो मुझे आंसर भी नहीं करना है प्लीज, ठीक है? ये सब फालतू फालतू क्वेश्चन, मुझे आपने सैंडविच भी नहीं दिया, सैंडविच प्रिया को दे दिया, बट वांट टू आंसर दिस नाउ, ओके? सो इफ आई हैव टू मूव दीज थिंग्स फ्रॉम, हाँ टेल मी, कैन आई कॉल दिस एज पैसिव डिफ्यूजन? चेक करो स्टूडेंट्स, बुशरा चेक करो, कनक चेक करो, नो, आस्था चेक करो, ठीक है? अच्छे से चेक करो, डेफिनेशन क्या है पैसिव का, फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन, इफ थिंग्स आर मूविंग फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन इट इज पैसिव डिफ्यूजन, यू हैव टू टेल मी वेदर दिस इज पैसिव डिफ्यूजन और नॉट। कनक ने बोला नो, नो सर आई चेंज्ड माय ओपिनियन, इट इज पैसिव डिफ्यूजन, ओके वेरी गुड, शी हैज, सर डस पैसिव डिफ्यूजन हैज एनीथिंग टू डू विद इनसाइड टू आउटसाइड और नॉट? इट हैज नथिंग टू डू विद वेयर यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम, ठीक है? ओके, अगर ग्लूकोज यहां पे हाई कॉन्सेंट्रेशन में है कि यहाँ पे है, हमेशा यहीं रहेगा क्या, ऐसी कोई बात नहीं है। अभी यहाँ पे चेक करते हैं, चलो चेक करते हैं, ग्लूकोज इज मूविंग फ्रॉम दिस रीजन टू दिस रीजन, रीजन डजंट मैटर, सेल के अंदर सेल के बाहर कुछ मैटर नहीं करता, खाली क्या मैटर करता है, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन आ रहा है क्या चीजें, बताओ आस्था, टेल मी, इज ग्लूकोज मूविंग फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन, चेक करो, एरो चेक करो, यस, तो कैन आई कॉल दिस एज पैसिव डिफ्यूजन आस्था? Yes, sir. Yes. Very good. So this is passive diffusion, students. This is also passive diffusion. Is that understood? Energy lagi ki kya? Yahan pe energy lagi ki kya? Tell me. No. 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 No energy would be needed. Hem Patel. Hem Patel. Please reply me on audio. Samajh mein aa rahi cheeze Hem? Hem Patel. Can you hear me, Hem? Okay, Vishakha, what about you? Vishakha? Yes, sir, I'm understanding all things. Okay, shabash, shabash. Very good, Vishakha. Very good, very good. All right, chalo, students. Now, ye passive ho gaya. Passive apan ne samajh liya, theek hai? Ab apan chal rahe hain dusri taraf. Check karo. Hum dusri taraf ab chal rahe hain, students. ये मैं पूरा ही हटा देता हूँ, चलो, वेरी गुड हेम पटेल, शाबाश। अगर अंडरस्टैंड कर रहे हो स्टूडेंट्स तो आपको मुझे ऑडियो पे भी रिप्लाई करना है, ठीक है? ऑडियो रिप्लाई नहीं करोगे तो आप नहीं समझ रहे हो, यस नौशीन, चलो, इफ इन केस आप स्क्रीन पे लिखोगे ना तो आपका नाम मुझे दिखता है कि कौन स्क्रीन पे लिख रहा है, ठीक है? देयर इज वन ऑप्शन ओवर हियर बाय विच आई कैन लॉक द राइटिंग पैटर्न, जिससे आप लिख नहीं पाओगे, but I'm not locking that because if in case I need you people to write something over here then you can write, but agar ab if in case galti se yeah so something, okay I didn't get you properly, theek hai, ye check karte students, ye check karte hain, ye dekho, now next example, theek hai? So first type maine samajh liya, I have total 3 transport systems, पहला पैसिव डिफ्यूजन मुझे समझ में आ गया, अगेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस एक और तरीके से ट्रांसपोर्ट हो सकता है, कैसे ये चेक करते हैं? ये देखो यहाँ पे अगेन हाई कॉन्सेंट्रेशन ग्लूकोस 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 एंड ग्लूकोस को जाने के लिए ग्लूकोस को सेल के अंदर कितना कॉन्सेंट्रेशन है, हाई या लो, चेक करो स्टूडेंट्स, चेक करो, लो, वेरी गुड वेरी गुड, लो है ना? सो टिल नाउ कनक ने क्या बोला था, दिस इज पैसिव डिफ्यूजन, नाउ अभी क्या हो गया, सपोज ये वाले ग्लूकोज नहीं अंदर नहीं जा पा रहे हैं, तो बुशरा ने क्या किया, बुशरा ने एक टनल बना दिया उनके लिए, एक टनल बना दिया बुशरा ने क्या बोला, ग्लूकोज यू कैन गो अक्रॉस दिस चैनल, तुझे अंदर जाना ना, सेल के अंदर जाना ना, I've given you a facility.
I've provided you a facility, which is this channel protein. You can use this channel protein and to andar ja sakta hai, tension mat le, theek hai? So if it is using this channel protein, so now this transport system where a channel protein is used to transport materials again from high concentration to low concentration. Only difference kya ho gaya students? Kya difference ho gaya? Sirf channel protein present hai. Wahi ek difference hai. So in this case, this type of transport system is known as yes students, in the chat box mein message karo. Diffusion. Very good. Facilitated. Aise transport system ko hum kya bolte hain? We call it as facilitated diffusion. Is this understood, students? Is this understood to everyone? Yes. Kisko nahi samajh mein aaya? Raise your hand. Raise your hand if you have not understood. Yes, Manasvi. Understood. Okay, understood. All right. Any energy needed? Energy ki zarurat padi kya? No. High to low ja raha hun. High to low. No energy needed. Hai na? Okay, Manasvi ne mujhse message kiya hai. Yes, sir. No. Iska matlab lekin kya hai? Yes, sir. No. Okay. Okay. Very good. Very good. Very good. No doubts. All right. Theek hai. Okay. From high concentration to low concentration. From high concentration to low concentration. From high concentration to low concentration. So it is also known as passive diffusion as well as facilitated diffusion. Dono ka ek aur naam hai students. Kya bolenge hum unko? Yaad aa raha hai kuch aapko? Downhill transport. Downhill transport. Very good. Downhill transport bhi iska naam hai. Theek hai? Downhill transport bhi inka naam hai. Why downhill? From high to low. From high to low. Samajh mein aa raha hai apan kahan ghoom rahe hain students? Chapter mein kahan ghoom rahe hain apan samajh mein aa raha hai humko? Humne kya kya sabse pehle chapter kaise start kiya? Cell bataya humne. Then we studied two types of cells. Prokaryotic, eukaryotic. We also defined why it is known as prokaryotic. We also defined why it is known as eukaryotic cell. Correct, students? Then, eukaryotic cell mein outermost layer can be cell wall, which is in case of plant cell. Plant cell mein cell wall ke andar and human beings mein outermost cell, outermost layer kaun sa hai? Plasma membrane. Yaad aa raha hai? Plasma membrane. Then, humne kya kiya? Plasma membrane kisse bana hai? So, we saw it is formed up of phospholipid bilayer. Is that clear, students? Yaad aa raha hai? Phospholipid bilayer se bana hai plasma membrane. Aur kya kya dikhta hai humko plasma membrane mein? What all things can we see? What else can we see in plasma membrane? Proteins. Two types of proteins. Peripheral proteins and integral proteins. Somebody's audio is on. Please mute your audio. On karna audio only jab aapko answers dene hai. Theek hai? So, integral protein and peripheral protein, right students? Integral protein ko ek aur naam diya, humne kya naam diya? Intrinsic protein. And peripheral protein ko humne ek aur naam kya diya? Extrinsic proteins. Very good. Hai na? Aur Bushra ne humko kya bataya? Sir, jo extrinsic protein hai, also known as peripheral proteins, usko hum aasani se nikal sakte hain, but integral proteins ko hum aasani se nahi nikal sakte. Ye bhi usne humko bataya. Then humne kya pucha students? ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इतना मोटा सा स्ट्रक्चर है, इसके थ्रू चीजें कैसे आती जाती हैं, कैसे चीजें ट्रांसपोर्ट होती हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस. सो टू स्टडी दैट हमने यहाँ पे पहला प्रोसेस पढ़ा जिसको बोलते हैं पैसिव डिफ्यूजन. सेकेंड प्रोसेस हमने पढ़ा फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन. एंड अब थर्ड प्रोसेस पढ़ने जा रहे हैं स्टूडेंट्स. नाउ थर्ड मैकेनिज्म पढ़ने जा रहे हैं विच इज एक्टिव डिफ्यूजन. Active diffusion. Very good, Vivek. Very good, Rebecca. Chalo, let us go to active diffusion now. So, active diffusion kya hota hai? Check karo, students. Active diffusion kya hoga? Check karo. From low concentration to high concentration. Very good. From low concentration to high concentration. That is active diffusion. Okay. From low to high. And even in this case, channel proteins can be present, students. Okay, channel proteins present ho bhi sakte hain. ये देखो
So, इसको बोलते हैं अगर ऐसा मूवमेंट, ये चेक करो मूवमेंट स्टूडेंट्स, कहां से कहां हो रहा है, फ्रॉम लो टू हाई, फ्रॉम लो टू हाई, ग्राउंड फ्लोर से हमको बॉल फेंकना है टेरेस पे, ग्राउंड फ्लोर से टेरेस पे बॉल फेंकना है, जरा भी एनर्जी नहीं लगेगी, राइट? नो एनर्जी एट ऑल? नो सर, एनर्जी इज नीडेड, एनर्जी विल बी नीडेड. सो लेट अस राइट ओवर हियर, यहाँ क्या लिख देंगे, डाउनहिल के बदले क्या लिख दूंगा बताओ, डाउनहिल अपहिल ट्रांसपोर्ट, वेरी गुड, दिस इज नोन एज नाउ अपहिल ट्रांसपोर्ट, ऊपर की तरफ हमको जाना है, फ्रॉम लो कॉन्सेंट्रेशन टू हाई कॉन्सेंट्रेशन मूव करना है, ओके, एंड दिस टाइप ऑफ डिफ्यूजन इज नोन एज एक्टिव डिफ्यूजन, ओके स्टूडेंट्स, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको एक्टिव डिफ्यूजन, एक्टिव डिफ्यूजन, एनर्जी इज नीडेड, यस एनर्जी इज नीडेड, टिक मार्क कर दिया मैंने, एनर्जी विल बी नीडेड, कंपल्सरी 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 कंपल्सरी, क्लियर हो गई बातें, क्लियर हो गई बातें स्टूडेंट्स. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस ये तीन मैकेनिज्म से हम ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्लियर स्टूडेंट्स, प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्लियर, सो लेट अस गो बैक टू प्रेजेंटेशन नाउ, प्रेजेंटेशन पे जाते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है, फटाफट से, ओके, सो आई विल टेक यू बैक टू द पीपीटी नाउ, पीपीटी पे आपको लेकर चलता हूँ वापस से, दिस इज योर, ये देखो, ये चेक करो नाउ, आपको सब कुछ समझ में आएगा अच्छे से, चेक करो, दिख रहा है फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन, फर्स्ट डायग्राम चेक करो स्टूडेंट्स, फर्स्ट डायग्राम लेफ्ट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड चेक करो, ये देखो पहला वाला डायग्राम, ठीक है, पहले वाले को चेक करते हैं, इसको मैं ऊपर रख देता हूँ, ये देखो फर्स्ट डायग्राम चेक करो, ये वाला स्टूडेंट्स, ये वाला चेक करो, हाई टू लो या लो टू हाई बताओ मुझे, फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन, हाई टू लो, वेरी गुड वेरी गुड, सो हाई टू लो मतलब क्या हो सकता है, या होगा पैसिव या होगा फैसिलिटेटेड, या होगा पैसिव या होगा फैसिलिटेटेड, प्लीज म्यूट योर ऑडियो, किसका ऑडियो ऑन है, मानसवी मानसवी ऑडियो म्यूट करो, सो फ्रॉम हाई टू लो जाना है, बट फैसिलिटी आपने प्रोवाइड नहीं किया है, आपने कोई चैनल प्रोटीन प्रोवाइड नहीं किया है, दैट मीन्स दिस इज सिंपल केस ऑफ पैसिव डिफ्यूजन, क्या बोलेंगे इसको स्टूडेंट्स, पैसिव डिफ्यूजन, राइट है, नेक्स्ट केस चेक करो, नेक्स्ट केस चेक करो स्टूडेंट्स, इफ यू वॉन्ट यू कैन कीप ऑन टेकिंग स्क्रीन शॉट्स बाय द वे, ओके, नीचे लिखा भी है पैसिव ट्रांसपोर्ट, ये देखो पैसिव ट्रांसपोर्ट लिखा है यहाँ पे नीचे, पैसिव ट्रांसपोर्ट, ओके, नेक्स्ट केस पे आता हूं मैं, नेक्स्ट केस इज दिस वन, ये देखो लो टू हाई कॉन्सेंट्रेशन जा रहा है, लो टू हाई जा रहा है स्टूडेंट्स, चेक करो लो कॉन्सेंट्रेशन टू हाई टू लो, हाई टू लो, वेरी गुड, अगेन हाई टू लो जा रहा है, अगेन हाई टू लो, बट फर्क क्या है यहाँ पे स्टूडेंट्स, चैनल प्रोटीन आ गए, फैसिलिटी दे दिया हमने, सो देयरफॉर दिस इज नोन एज फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है, सो क्या बोलेंगे हम, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, डज इट नीड एनर्जी स्टूडेंट्स, हाई टू लो जा रहा है, एनर्जी चाहिए क्या इसको, नो, एनर्जी नॉट नीडेड, ओके, एनर्जी नॉट नीडेड, नेक्स्ट लास्ट एग्जांपल चेक करो स्टूडेंट्स, लास्ट एग्जांपल चेक करो, लास्ट एग्जांपल में क्या आ रहा है, फ्रॉम लो कॉन्सेंट्रेशन लो टू हाई, वेरी गुड, हाई कॉन्सेंट्रेशन लो टू हाई जा रहा है स्टूडेंट्स, चेक करो, फ्रॉम लो टू हाई इट इज यूजिंग चैनल प्रोटीन ऑल्सो एंड इट नीड्स एनर्जी ऑल्सो, ये देखो एटीपी की जरूरत पड़ गई, दिस इज एनर्जी, राइट स्टूडेंट्स, इसको बोलते हैं हम एक्टिव ट्रांसपोर्ट, क्या बोलोगे इसको, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, चेक करो स्टूडेंट्स, इसको हम क्या बोलते हैं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, क्लियर हो गया, Yes, newcomers, first you confirm me. Is this clear to everyone? Aastha? Yes, sir. Vishakha? Kuljeet Singh? Kuljeet Singh? You were not sitting in this session, I guess. Kuljeet? Is it coming to mind? Yes, sir. Very good, very good. Okay. And who is the newcomer? और जो पहले के स्टूडेंट्स है उनका कैसा है सर, मुझे तो पहले भी नहीं समझ में आया था, अभी भी नहीं आया, सो आई एम फाइन विद इट,
I'm okay. I'm enjoying this. Last time the same enjoy किया, इस बार भी same enjoy किया मैंने. बहुत अच्छे से ये मुझे confuse करके गया है and it is so loyal. Last time भी ऐसी था, इस बार भी change नहीं हुआ जरा. This is what I like about my friends. Friends should not change. If they are tough, they should remain tough. Concepts should not become easier. Okay, next page आते हैं students. Next page. Sir, I had a doubt. Yes. Sir, is channel protein only known as integral protein? Yes, certain integral proteins behave like channel proteins. Certain integral proteins. So all are not channel proteins. All integral. That would depend on which organ we are speaking about, which cells we are speaking about, which tissue we are speaking about. As I, but generally you can consider that integral proteins are the ones which are going to behave as channel proteins. Okay, sir. Thank you. All right, students. चल, should I move ahead? एक बार क्या करो, अब तक जो हमने किया उसको आप शॉर्ट में देख लो, ठीक है? एक बार ओवरव्यू कर लो, especially for the newcomers. एक बार ओवरव्यू कर लो, so that then I'll go to the next system, next organelle में अपन पकड़ लेंगे. आज हो सके तो हम माइटोकॉन्ड्रिया पे ले जाएंगे, ठीक है? ये सेल वॉल है, हाँ, ये भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं इसको डिस्कस भी कर लेता हूँ आपके साथ. But first, go through all the things which we have covered up till now. Okay? We will take a break of 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes. 3 minutes, I break it in. Chota sa. Session on hai. Main mute kar raha hu khud ko. Sir. Yes. Sir, wo isse pehle wale slide pe usme diya tha facilitated diffusion is a type of passive transport. So passive diffusion or passive transport alag alag hai kya? Nahi. It is something which you can use in an interchangeable manner. You can say passive transfer also. You can say passive diffusion also. Passive diffusion is also known as simple diffusion also. ठीक है? तो facilitated diffusion passive diffusion का ही type है? Yes, वो passive diffusion का ही type है. But the only difference is, ये देखो. Let me place this in this manner. ये देखो. Passive transport. ठीक है? Passive transport. Now in passive transport, if I do not have channel proteins, then I call it as passive diffusion. Okay. Or else simple diffusion. Simple diffusion. Okay. If I have channel proteins, then I will call it as facilitated diffusion. Is this clear? Yes, is sir. Is this clear? Okay. Yes. Chalo. Yes, students. Quickly. If you want, you can take a break of 3 minutes. Session will be continuing. अपन session में end नहीं कर रहा हूँ, session चलता ही रहेगा. आप 2 से 3 मिनट में एक बार फटाफट revision कर लो and then I'll go ahead. ठीक है? Session is till 3:30, so it is already 3:10 now. We have 20 more minutes in which we will finish cell wall and I'll try to go ahead with mitochondria also. Okay. Yes, students. Should we start? आगे चले जाएं students. Should we start with the cell wall now? Let us start with cell wall now. ठीक है? So what all things you need to understand about cell wall? तो अपन ने plasma membrane तो पढ़ लिया है ना? If I consider this as a cell, suppose एक plant cell में बना रहा हूँ students. I'm drawing a plant cell now, students. So this is outermost membrane over here. This is cell wall. This is another cell. ये देखो students. This is another cell. बाजू में एक cell बैठा है. ठीक है? Then cell wall के अंदर कौन सा layer है students? Inside cell wall we have plasma membrane. Very good. Cell membrane or plasma membrane.
और प्लाज्मा लेमा. लेमा ओके. सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा लेमा, दीज आर दी टर्म्स. ये तीन टर्म्स है जो हम यूज करते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की. ओके, देन सिमिलरली आई हैव प्लाज्मा मेम्ब्रेन ओवर हियर आल्सो. करेक्ट है, करेक्ट है स्टूडेंट्स. यहाँ समझ में आ रही है बातें? यस. दृष्टि शाह, दृष्टि शाह, गेटिंग अप टिल नाउ, अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग? यस सर. ओके, व्हाट अबाउट यू प्रिया, कहाँ गायब हो गई? प्रिया कहाँ गायब हो गई? आर यू देयर प्रिया? अश्विनी, ज्योतिका, नेहा पटेल? यस सर. Getting everything? Yes, sir. Yes, sir. All right. Swati, what about you, Swati? Srishti Panchal? Yes, sir. Yes, sir. Okay, good. Janvi Nautiyal? Janvi? Hello? Can you hear me, Janvi? सब समझ में आ रहा है? हेलो, यू कैन रिप्लाई मी इन द चैट बॉक्स. जानवी, यू कैन रिप्लाई मी इन द चैट बॉक्स. ओके, किसी का ऑडियो ऑन, एक बार चेक कर लो स्टूडेंट्स, ऑडियो किसका ऑन है. ठीक है, चलो लेट अस मूव अहेड स्टूडेंट्स. सो ब्लू कलर में मैंने क्या बनाया? ब्लू कलर में आई हैव ड्रॉन इन ब्लू कलर, आई हैव ड्रॉन सेल वॉल. दिस इज सेल वॉल स्टूडेंट्स. इन रेड कलर आई हैव ड्रॉन सेल मेम्ब्रेन. ठीक है, सेल मेम्ब्रेन ऑल्सो नोन एज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. हमने तो पढ़ाई कर लिया प्लाज्मा मेम्ब्रेन का. ऑल्सो नोन एज प्लाज्मा लेमा. ओके, प्लाज्मा लेमा. इतनी बात क्लियर है? अब वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड अबाउट सेल वॉल. सेल वॉल के आजू बाजू जो चीजें वो हम पढ़ने जा रहे हैं. ठीक है, तो मैंने बाजू में एक सेल बना रखा है. दो दो सेल्स हैं आपके पास. देखो, सेल नंबर वन, सेल नंबर टू. एंड दिस स्पेस बिटवीन टू सेल्स, the space between two cells is known as the space. Tell me, Sudhir. Intracellular space. Intra? Cellular space. No. Intra is wrong. Intra is wrong. Extracellular space. Inter. Yes, you can say extracellular space also. But if my question is ki the region outside a cell, so you'll say extracellular. When my question is a region between two cells, you will use the term intercellular space. Kya term use karoge students aap? Kya term use karoge? Intercellular space. Okay, so this space over here, ye dekho, ye space main yahan pe draw kar deta hu. Theek hai students, I'll draw the space over here. So this space over here is known as इंटरसेलुलर स्पेस. दो सेल्स के बीच में मैंने किसका एग्जांपल दिया था? इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन, याद आ रहा है? इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन, इंटर स्टेट लेवल, इंटरनेशनल मैचेस, इंटरनेशनल बिटवीन टू नेशनल्स, बिटवीन टू नेशंस, सो दैट इज इंटरनेशनल. सिमिलरली इंटर स्कूल, दो स्कूल के बीच में. इंटरसेल्युलर स्पेस, दो सेल्स के बीच में. क्लियर हो गई बातें? बातें क्लियर हो गई यहां तक? चलो नेक्स्ट पार्ट देखते हैं स्टूडेंट्स. नेक्स्ट पार्ट चेक करते हैं. ठीक है, नेक्स्ट पार्ट क्या है? व्हाट इज दिस स्पेस फिल्ड विथ? यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है? तो यहाँ पे ग्रीन स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा, फ्लूइड प्रेजेंट होगा, जिसको हमने क्या नाम दिया स्टूडेंट्स? ये ग्रीन नहीं, ग्रीन कलर मैं यूज कर रहा हूँ. ठीक, ग्रीन कलर का नहीं होता, ग्रीन कलर आई एम यूजिंग. Just to make you understand. Sir, okay? Middle lamella. Yes. Sir. Very good, Palak. Yes, Drashti. Sir, Priya बोल रहे कि आप एक बार chat box check करो ना. Okay. Wait.
चैट बॉक्स अच्छा ओके आई अंडरस्टूड ठीक है ओके शी हैज रिमूव्ड हर टूथ एंड दैट्स व्हाई शी वोंट बी एबल टू स्पीक शी वोंट बी एबल टू रिप्लाई टू आवर क्वेश्चंस वैसे बैठे बैठे ये सब काम क्यों कर दिया इसे बेटर लिख लेती तू बैठे पे दांत निकाल लिया तूने ओके चल लेट अस गो टू द नेक्स्ट पार्ट ठीक है नो प्रॉब्लम प्रिया नो प्रॉब्लम ऑल राइट स्टूडेंट्स सो ओवर हियर इफ यू कैन सी ये देखो यहां अगर फोकस करो स्टूडेंट्स तो ये जो ग्रीन स्ट्रक्चर है ना दिख रहा है आपको इसको हम बोलते हैं मिडिल लैमिना ओके अगेन आई वुड लाइक टू रिपीट ग्रीन कलर का नहीं होता हमने यहाँ पे सो ग्रीन कलर में बनाया है मिडिल लैमिना व्हाट इज मिडिल लैमिना It is the content present between two cells. दो cells के बीच में जो space है वहां पे कौन होता है कौन सा layer होता है उस layer को हम बोलते हैं middle lamella. दिख रहा है आपको students? Laser check करो मैंने कहाँ रखा है This is middle lamella. Can you make out middle lamella properly? क्या बोलोगे आप दो cell wall के बीच में जो space है it has that membrane known as middle lamella layer जो है उसको हम उस space को हम बोलते हैं middle lamella. What is the role of middle lamella? Middle lamella का role क्या है? It will keep together two cells. दोनों cells को साथ में रखेगा. To bind. Yes, it will bind the two cells. ठीक है? Like for example, this is middle lamella, this remote. तो ऐसे कुछ. ये एक cell हुआ मेरा left hand. My right hand is the another cell. और दोनों को पकड़ के रखा किसने? Middle lamella ने. दोनों को किसने पकड़ के रखा? Middle lamella ने. Okay? Is that understood, students? ठीक है आगे बढ़ जाएं अब बहुत सिंपल बातें हैं देखो बहुत सिंपल बातें नेक्स्ट चेक करो दोनों सेल्स को कौन कनेक्ट करता है स्टूडेंट्स हु इज कनेक्टिंग बोथ द सेल्स प्लाज्मोडेस्माटा ये देखो ये लेबलिंग चेक करो स्टूडेंट्स ठीक है जो ये डायग्राम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं डोंट वरी आप टेंशन मत लो ये जो बाकी लोग आंसर्स दे रहे हैं क्यों आंसर्स दे रहे हैं क्योंकि हमने एक लेक्चर इस पर ऑलरेडी कर चुके हैं इसलिए ये लोग आंसर दे रहे हैं तो अगर आपको आंसर नहीं आया तो आपको कोई तकलीफ नहीं लेनी है आपको कोई टेंशन नहीं लेना है ठीक है आपको समझ में आना चाहिए आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप मुझे बोलोगे सर मुझे नहीं समझ में आया वापस समझो आप इस बात का टेंशन मत लेना कि सर इसको क्यों आंसर आ रहा है इसको क्यों आंसर आ रहा है मुझे भी आएगा आपको भी आएगा कोई टेंशन की बात नहीं ठीक है ये देखो सपोज दिस इज वन सेल एंड दिस इज द सेकेंड सेल ठीक है तो इन दोनों को सेल को कनेक्ट करने वाला जो टनल की तरह रहता है ये देखो ये दोनों सेल को कनेक्ट कर रहा है करेक्ट है इट इज कनेक्टिंग बोथ द सेल्स सो दिस इज नोन एज प्लास्मोडेस्माटा क्या बोलते हैं इसको आप वर्ड्स बोल के देखो मुझसे आप अपने मुझसे वर्ड्स निकालो अदरवाइज आपको बोलने नहीं आएगा प्लास्मोडेस्माटा कीप ऑन रिपीटिंग आई कैन सी आदरिता इज कंसिस्टेंटली डूइंग दैट बट व्हाट अबाउट अदर्स अदर्स विल हैव टू डू दैट अदरवाइज यू वोंट बी कंफर्टेबल विद दीज वर्ड्स Instead of inter, you'll start saying intra. समझ में आया? So आपको repetition तो जरूर करना है. Okay, plasmodesmata. Now should I zoom the image, students? अब मैं zoom करूँगा तो आपको समझ में आ जाएगा. ये देखो, zoom कर दूँ थोड़ा सा. ठीक है, इसको zoom करें. ये देखो, अब दिख रहा है आपको plasmodesmata? है ना? आस्था, can you see this now? बुशरा प्लाज्मोडेस्माटा कनेक्ट कर रहा है ये देखो लेजर चेक करो मेरा लेजर कहाँ रखा मैंने यहाँ नहीं लेजर से आपको नहीं दिखेगा वेट आई यूज ब्लैक कलर ओके ब्लैक कलर में यूज करो ये देखो ये पार्ट दिख रहा है ब्लैक कलर में देखो ये वाला सेक्शन जो दो सेल्स को कनेक्ट कर रहा है ब्लैक कलर दिखा बुशरा अब ब्लैक कलर में हटाता हूँ ठीक है अब देखने की कोशिश कर अच्छे से ये देख अब दिख रहा है ब्रिज की तरह दो सेल्स को कनेक्ट करने वाला सो दैट इज नोन एज प्लाज्मोडेस्माटा ओके प्लाज्मोडेस्माटा बोलने का बार बार प्लाज्मोडेस्माटा ये सब वर्ड्स बहुत अच्छे हैं वेरी नाइस वर्ड्स आपके आसपास कोई अगर कोई न्यू बॉर्न बेबी आया है तो उसका नाम कोई ढूंढ रहा है तो ये रख लो बोले पी से नाम रखना है प्लाज्मोडेस्माटा सुपर्ब नेम किसी का नहीं है खाली मेरे बुक में है ये नाम एंड इट विल कनेक्ट टू पीपल फर्स्ट ऑफ ऑल इमोशनली मदर फादर कनेक्टेड रखेगा प्लाज्मोडेस्माटा ओके स्टूडेंट्स प्लाज्मोडेस्माटा नेक्स्ट पार्ट में आई विल गो टू नेक्स्ट पार्ट नाउ आई विल गो टू नेक्स्ट पार्ट व्हिच इज नेक्स्ट पार्ट स्टूडेंट्स इफ आई कैन सी
यहाँ पे सर आपने तो बोला सेल वॉल एक ही होता है, बट सर यहाँ पे तो दो दो सेल वॉल है, प्राइमरी सेल वॉल सेकेंडरी सेल वॉल, प्राइमरी सेल वॉल सेकेंडरी सेल वॉल। तो पहले जब मैं पढ़ाई करता हूँ, जब छोटे बच्चे पढ़ाई करते हैं तो वो पहले कहाँ रहते हैं, प्राइमरी सेक्शन में चले जाते हैं कि पहले सेकेंडरी सेक्शन में चले जाते हैं पढ़ाई करने, पहले सेकेंडरी में जाते प्राइमरी प्राइमरी में जाते हैं ओके पहले प्राइमरी में। सो प्राइमरी सेल वॉल पहले बनेगा एंड जो उसके बाद सेल वॉल बनता है अंदर की तरफ उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी सेल वॉल। ओके सो दीज आर टू सेल वॉल स्टूडेंट्स, फर्स्ट इज प्राइमरी सेल वॉल फॉर्म्स एंड देन इन द लेटर स्टेजेस लेटर हाफ ऑफ द लाइफ ऑफ दैट सेल सेकेंडरी सेल वॉल विल गेट फॉर्म टुवर्ड्स द इनर साइड, अंदर की तरफ सेकेंडरी सेल वॉल बन जाएगा। ये बहुत सिंपल है, अगर इसमें फिर भी आपको कुछ नहीं समझा तो प्लीज लेट मी नो स्टूडेंट्स सो दैट आई कैन हेल्प यू। आप बिंदास बिना किसी झिझक के जैसे बुशरा ने पूछा वैसे आपको पूछना है कि सर मुझे तो नहीं समझा, वापस समझा दूं आप प्लीज। ओके कीप ऑन आस्किंग स्टूडेंट्स। यस जानवी नौटियाल नाउ कैन यू हियर मी, इफ यू कैन रिप्लाई प्लीज डू लेट मी नो इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग और नॉट। विशाखा झा व्हाट अबाउट यू, अल्फी अंसारी, ब्रिसिला सर कैन यू, यस बोल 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 रेबेका बोल सर कैन यू एक्सप्लेन द प्राइमरी एंड द सेल सेकेंडरी सेल वॉल अगेन। श्योर श्योर सी This is how you should actually understand it. ठीक है, इस तरह से हमको एक्चुअली समझना चाहिए कि suppose this is cell wall, okay? ये एक cell wall हो गया, है ना? And this is my plasma membrane. This is my plasma membrane. So as the life of this cell progresses, ठीक है, it will develop. This is obviously happening in case of plant cells. Plant cells के केस में ये हो रहा है ना? Animal cell में तो होने नहीं वाला. क्यों नहीं होने वाला? एनिमल सेल में तो सेल वॉल ही नहीं होता, सीधी सी बात है। और ये स्टूडेंट्स जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना अभी इतना सिंपल तरीके से, इसके ऊपर 2-3 पेजेस आपको पढ़ने हैं एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स में, इन डिटेल आपको पढ़ाई करनी है। ये जो आप 2 लाइन में पढ़ के निकल जा रहे हो ना यहाँ पे, प्राइमरी सेल वॉल सेकेंडरी सेल वॉल खेल खत्म, इसके ऊपर 2-3 पेजेस पढ़ने हैं। कॉर्टेक्स, एपिडर्मिस, हाइपोडर्मिस, मेसोडर्मिस, पेरिसाइकल, एंडोडर्मिस, कॉर्टेक्स, कॉर्टिकल सेल्स, पैरेन्काइमा, कोलेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, ये सब पढ़ना। सो अभी के लिए मुझे खाली ये बात ध्यान देनी है मुझे कि जो आउटर मोस्ट सेल है, सेल वॉल है, विच इज दिस सेल वॉल, ये देखो दिस इज वेरी सिंपल, दिस इज प्राइमरी सेल वॉल। इतनी बात तो समझ में आ गई मुझे, ये तो बहुत सिंपल था सर, ये तो बहुत ज्यादा सिंपल था। एंड दिस इज, इफ आई कैन राइट शॉर्ट फॉर्म, this is cell membrane, also known as plasma membrane, also known as plasma lemma. ये तो clear है, ये तो simple है students. Okay. Then later on एक और cell wall develop होता है, कहाँ पे? बाहर या अंदर? तो अंदर की तरफ, towards the inner side, one more cell wall will develop. ये देखो नया नया अभी आया है, yellow color का दिख रहा है आपको? So this cell wall is known as secondary cell wall. It is known as secondary cell wall. Am I understood now? This is known as secondary cell wall. Clear हो गया बात? Clear हो गई बात? Secondary cell wall. So if I zoom the image now, you will be properly able to identify क्या चालू है. इस diagram में क्या चालू है समझ में आ जाए. Okay, Rebecca? So, sir, the primary cell wall and the plasma membrane are first present, and later on the secondary cell wall forms. Correct. It is generally seen when the cell is expanding. Generally observed in case of stem cells, where the girth of stem expands. जब tree जो जैसे mango tree का example ले या neem tree का example ले जो dicot plants होते हैं, dicotyledons, बड़े huge trees. So when they are small, you'll see the stem is also very, very thin. And diameter-wise, it is very, matlab diameter kitna hoga? Hardly, say, 7-8 centimeter, 12 centimeter, 15 centimeter. 15 centimeter le lete hain, sir. Itna hi mota raha diameter. But as the tree expands, ab kitna mota ho gaya. So expansion ke liye mujhe cells bhi bahut sare lagenge, and cell ka growth bhi lagega. So that actually comes under secondary growth of plant. Secondary growth. So that is where I see secondary cell wall. Okay. But ये detail में आपने को पढ़ना है अगले chapter. यहाँ पे नहीं समझेगा, और detail में मैं पढ़ाऊंगा.
कैसे डिवीजन होगा, कैसे सेल ग्रो होगा, तब जाके प्लांट ट्री इतना मोटा सा बन जाता है, बताना अचानक ही इस टाइम इतना मोटा कैसे बन गया कुछ सालों बाद. देयर हैज टू बी सम डिवीजन. अंडरस्टूड? ओके सर. इफ वी से ओनली सेल वॉल, सो वी इंक्लूड बोथ द सेल वॉल, प्राइमरी एंड सेकेंडरी? यस यस, इट्स गोइंग टू बोथ द सेल वॉल्स, बट एट इनिशियल स्टेज वेयर वी आर नॉट स्टडीइंग सेकेंडरी ग्रोथ. जनरली व्हेन वी स्टडी सेल्स, वी जस्ट से वन सेल वॉल, वन सेल मेम्ब्रेन, दैट्स इट. It is during the later stage of the life of the cell or the tissue or the entire organ. Can you repeat? Okay, I'll repeat. If I am simply studying cells, I'll say there's one cell wall, one cell membrane. That's it. When do I use secondary wala term? When I'm studying secondary growth later on, when in-depth analysis जब अपन करते हैं, जब अपन growth of plants के बारे में पढ़ेंगे, तब हम secondary वाला term use करेंगे. Otherwise, generally speaking, we just say cell wall, cell membrane. That's it. Okay sir, thank you so much. Right, chalo aage bade students. If you want to see this primary and secondary wala kissa, ye dekho, ab dekho, check karo. So jo bahar wala layer hai, that layer they have labeled as primary cell wall. Andar ki taraf jo layer hai usko they have labeled as secondary cell wall. Samjha? To ye dekho, I'll color this with black lines. Dekho ye check karo. Now this is secondary. This is secondary, अंदर की तरफ. ठीक है students? And then I'll use blue color now. Blue color. This is primary, बाहर की तरफ. This is primary. Okay? ये देखो, ये primary है, बाहर की तरफ. This is primary. And this over here is secondary, black color. Secondary. Okay students? Is that clear? Yes, okay. हाँ, अभी now किसी मन में ये भी आया होगा कि सर सेल वॉल के अक्रॉस कौन सा होता है, पैसिव या फैसिलिटेटेड या एक्टिव ट्रांसपोर्ट, कौन सा होता है सेल वॉल के अगेंस्ट? सो कैसा होता है कि सेल वॉल के अगेंस्ट हम ये सब क्यों नहीं पढ़ाई करते हैं स्टूडेंट्स? बिकॉज सेल वॉल इज फ्रीली परमिएबल. सेल वॉल इज फ्रीली परमिएबल. सेल वॉल बोलता है जिसको भी आना है और जिसको भी जाना है जाओ. सेल वॉल कैसा है पता है? सेल वॉल आपके बिल्डिंग के मेन गेट की तरह है. आपका जो सोसाइटी का मेन गेट है ना, मेन गेट से किसको भी अंदर जान देंगे, दूध वाले भी आ जाएंगे और आपके डैडी भी आ जाएंगे, आप भी आ जाओगे, आपके मामा भी आ जाएंगे, आपके चाचा भी आ जाएंगे, ग्रोसरी वाला भी आ जाएगा और जो हमारे घर से कचरे कलेक्ट करके लेकर जाएंगे वो भी आ जाएंगे, भंगार वाले भी आ जाएंगे, सब आ सकते हैं, किसको मना नहीं है. रात को चोर भी आ सकता है, उसको भी बोले आज तू भी आ जा, आके देख के जा, कल आना बस चोरी करके जा, ऐसा है. बट नाउ स्पीक अबाउट योर ओन, आपके घर के दरवाजे के बारे में बात करो, जो आपके घर का दरवाजा है. सो आपके घर का दरवाजा भी ऐसे किसके लिए भी खुला रहता है क्या? कोई भी जा सकता है? नहीं ना. इट इज सिलेक्टिवली परमिएबल, इट इज नॉट फ्रीली परमिएबल. परमिएबल मतलब क्या? कौन आएगा कौन जाएगा? परमिएबल मतलब हमारे थ्रू जा सकते हैं क्या? So your आपके जो घर का जो दरवाजा है students, that is selectively permeable. जिसको हम चाहेंगे वही अंदर आएगा, जिसको हम चाहेंगे वही बाहर जाएगा. आस्था के घर पे आस्था की मम्मी दरवाजे से देखती है, आस्था है कि हाँ ठीक है चल, दरवाजा खोल के आस्था को अंदर ले लिया, है ना. अभी दृष्टिका ने सपोज एक दिन दरवाजे में से देखा बाहर कौन है, बाहर चोर है, वाओ फर्स्ट टाइम है अपने पास, खोल दिया क्या? नहीं, लॉक्ड रखते हैं घर को. अगर देखा बाहर कोई अननोन पर्सन है, सो हर पेरेंट्स हैव टॉट हर कि इफ देयर इज समबडी हु इज अननोन एंड इफ यू कैन सी हिम और हर, इफ शी इज और ही इज अननोन टू यू, यू डोंट हैव टू ओपन द डोर. यू हैव टू बी सिलेक्टिवली परमिएबल, सिलेक्टिवली परमिएबल. समझ गया स्टूडेंट्स? देयरफॉर सेल वॉल में आपने ये ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम नहीं पढ़ा. डिफ्यूजन तो होगा उसमें भी, बट परमिएबिलिटी इशू आ सकती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, सेल वॉल में नहीं आती. ठीक है? Okay, so this was all about cell wall, students. Composition भी मैंने लिखा है यहाँ पे. Middle lamella का भी composition I've put over here. And yes, that's it. Is it done? Is it understood? Bushra, tell me. Vishakha, you tell me. Yes. समझ में आ रहा है? मजा आ रहा है? Janvi, what about you? Janvi Nautiyal. Kanak. Sir. हाँ, बोलो. Why there are two cell wall, primary and secondary? It can be one also.
करेक्ट है, इट कैन बी वन ऑल्सो राइट है बुशरा, बट जब सेल और ग्रो होने लगेगा ना तो उसको एक्सपांड होते वक्त उसको सेकेंडरी सेल वॉल भी मिलता है, ठीक है, वो एक ग्रोथ का एक पैटर्न है, सेल जब ग्रो होता है तो उसमें ये ऑब्जर्वेशन आते हैं, ओके ऑल राइट, समझ में आ गया, ठीक है, आगे चले जाए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सेल कंपोनेंट, ये देखो फंक्शन तो आपको ऑलरेडी मैंने बता दिया है, हाँ एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम पे अपन जाएंगे, बट ये विल मूव ऑन टू दिस सेक्शन इन द नेक्स्ट लेक्चर, ओके स्टूडेंट्स, इन द नेक्स्ट सेशन, सो व्हाट इज द होमवर्क फॉर टुडे, नाउ वन मोर थिंग, आई डू वन मोर थिंग फॉर यू स्टूडेंट्स, देखो जिन्होंने भी ये सेशंस अटेंड किए हैं ऑलरेडी, ठीक है, एंड इफ यू फील कि हाँ सर हमको ये सेशंस, हमने ऑलरेडी दो तीन लेक्चर्स ऑलरेडी अरेंज अटेंड कर लिया है इस टॉपिक पे, एंड वी आर वेल अवेयर ऑफ ऑल द कॉन्सेप्ट्स नाउ, सो इट इज काइंड ऑफ गेटिंग रिपीटेड, अगर वैसा हो रहा है तो आई विल डू वन अरेंजमेंट फॉर ऑल ऑफ यू, उन बच्चों के लिए जिनको ये कॉन्सेप्ट्स आते हैं, अगर आपको लग रहा है कि नहीं हमको रिपीटेशन नहीं चाहिए, इफ यू फील कि आई वॉन्ट टू रिवाइज एवरीथिंग सर, आई वॉन्ट टू बी इन सेशन, मुझे रिविजन करना है, सो आप मेरे साथ बैठ के रिविजन कर सकते हो, इफ इन केस यू फील कि नहीं रिविजन नहीं करना है, कि मुझे ये आता है, आई हैव रेड थ्रू एनसीईआरटी सब कुछ मैंने पढ़ लिया है, मुझे ये गो थ्रू करना है इस सेशन को, वापस से गो थ्रू सेशन को ना करके, सॉरी सेशंस को ना गो थ्रू ना करके मुझे आगे की पढ़ाई करनी है सपोज, या सॉल्विंग करना है, सो नेक्स्ट टाइम आई विल प्रोवाइड यू पीडीएफ, इसी लेक्चर के दौरान ही, ड्यूरिंग लेक्चर इटसेल्फ मैं ग्रुप पे एक पीडीएफ अपलोड करूंगा विच विल हैव एमसीक्यूज, ठीक है, वो एडिशनल एमसीक्यूज यू कैन कीप सॉल्विंग, अगर आपका कंसेप्ट पढ़ के हो गया तो आप एमसीक्यू सॉल्विंग करोगे, एंड मैं आपके डाउट सॉल्विंग ले लूंगा, उसका एमसीक्यूज का कुछ डाउट रहा तो वी विल सॉल्व इट एट द एंड ऑफ द सेशन, टुवर्ड्स द एंड पार्ट, लास्ट हाफ एन आवर अपन वो कर लेंगे, वो भी कर सकते हैं, है ना, सो आपको सेशन ज्वाइन नहीं करना है, ठीक है, आपको सेशन ज्वाइन नहीं करना, आपको सेशन ज्वाइन कर लो, चलो ज्वाइन करके आपको हेडफोन नीचे रख देना है, सुनाई नहीं देना, आपको सुनना नहीं है, जस्ट कीप ऑन सॉल्विंग, आप कैमरा खाली ऑन कर देना ताकि आई शुड नो, बट कंडीशन इज कैमरा आपका ऑन रहेगा, अगर कैमरा ऑन नहीं रहेगा तो आई कैन नॉट अलाउ यू फॉर जस्ट सॉल्विंग, देन यू विल हैव टू सिट दिस सेशन, कैमरा ऑन रहेगा, आई शुड सी यू पीपल सॉल्विंग इन फ्रंट ऑफ मी, हेडफोन आप नीचे रख सकते हो सो दैट आई विल नॉट बी डिस्टर्बिंग, है ना, सेशन चलता रहेगा, यू कैन कीप ऑन सॉल्विंग एमसीक्यूज, जो मैं बोलूंगा सिर्फ वही एमसीक्यूज आप सॉल्व करोगे, सो दैट यू विल नॉट कवर दोज एमसीक्यूज विच वी हैव नॉट कवर्ड अप टिल नाउ, तो आपको उसमें डाउट ही नहीं आना चाहिए, जो मैं बोलूंगा सिर्फ वही आप सॉल्व करोगे, यू कैन डू दैट, बिकॉज ऐसा रिपीटेटिव ना हो, यू शुड नॉट फील लाइक टाइम वेस्ट टाइप हो रहा है, वो फीलिंग आपके अंदर नहीं आनी चाहिए, ठीक है, ओके, विल डू दैट फ्रॉम नेक्स्ट टाइम, एंड फॉर अदर्स जिन्होंने हमको अभी अभी ज्वाइन किया है, आई विल ट्राई माई बेस्ट कि अपन ये सेशन को एंजॉय करें और सारे कंसेप्ट सीख लें, एंड वी विल कम टू, मतलब अभी और मे बी और दो लेक्चर्स आपको लगेंगे, दो लेक्चर्स में हम वहां तक पहुंच जाएंगे जहां पे बाकी लोग पहुंचते हैं, तो अपन वापस से वहां तक पहुंच जाएंगे, एंड देन अपन सब साथ में उसके आगे पढ़ेंगे, ठीक है, एंजॉय करेंगे, ऑलराइट स्टूडेंट्स, यस, ओके ओके, सो I'll end the session over there. Session में यहीं पे end करता हूँ।